हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन। विल जस्ट वेट फॉर 5-10 मिनट्स, लेट अदर पीपल ऑल्सो ज्वाइन। एम आई ऑडिबल? जस्ट टाइप यस। थैंक यू। विल वेट फॉर 5-10 मिनट्स, लेट अदर्स ऑल्सो ज्वाइन। I know it's difficult to wait, but it will work your work. So please wait for 5-10 minutes. By the time we start, let me know how many of you are planning to give this year, or you are still in graduation. How many are in graduation right now? Can you please type? Okay, 12th completed as 5. Okay. Okay, second year, 12th. Okay. BBA completed, second year, okay. No audio. Am I not audible? Okay. So am I not audible? Because I got a chat that Srishti says that I am not audible. ऑडियो नहीं आ रहा। कैन प्लीज अदर ऑल्सो रेस्पॉन्ड? आ रहा है सृष्टि? देन चेक योर इंटरनेट कनेक्शन। आई थिंक इट मे बी प्रॉब्लम विद योर कनेक्शन। ओके ओके देन। सो बेस्ड ऑन द स्मॉल सर्वे दैट वी डिड जस्ट नाउ, इट सीम्स दैट मोस्ट ऑफ यू आर कॉलेज। That's actually the best time to crack UPSC, because if you see, the progression in government services is based on the experience, not based on the performance. So as early as you come, you have the higher chances to go to the post of chief cabinet secretary. That's the highest post in India for a civil servant. So higher the chances as early you enter. We'll see this thing during our slides. Okay, I think good amount of people have already joined. Srishti, it won't help if I refresh. I would request you to, your video not visible. Is it the problem with everyone? Is my audio video both have any problem? It's clear, right? Yeah. Clearly audible and visible. So I think it's not the problem at my end. Please check your internet connection or try to re-log in.
Okay, I think Aparna raised her hand. So what's the problem? Not visible. Okay. Okay, we'll do a last survey. I'll just conduct a poll. Is my audio reading? I'm just doing a polling. Please answer in the poll. Please respond fast so that we can start with the session. Okay. You don't have to note anything because slides would be there, and it's more of a general outlook how to approach UPSC, what is the pattern. So as of today, you don't have to make any notes. So I think the poll suggests that you all are able to hear and view the screen. Right? Okay, so we shall start with the session. So I'm sharing a PPT with you that we'll go through during the session. Yes, I think it's visible now. You all are able to see the PPT? Okay. Sure. Good. Yes. So welcome to the webinar on civil services examination. First of all, I would like to introduce myself. I am Sumit Balicha, currently serving as a Indian Revenue Officer of 2017 batch. And I am working as Assistant Commissioner of Income Tax. Right. So before starting the session, I would like to discuss about one observation that you all might have noticed during this corona time. When the whole country was under lockdown, who do you think were at the forefront of India's fight against coronavirus from administrative perspective? These were local administration, police, revenue department, Indian railways, and policymakers at state and central level. So who all these were people? These all are civil servants, right? Yes, police is there, but at the back end, all these people work to support police. Local administration works like IAS, then revenue department providing all the revenue, all the support, monetary support. Indian Railways to cater to the needs. You were thinking that railways was not working, but actually railways was catering to the all the goods and the supply of goods. The railway was working 24 hours. So policy makers at state and central level. So these all are civil servants. They are called civil servants. And what do you think? How do they get recruited for government services? Right. So there is an exam which recruits them. So now we'll come back to this question later in the session. Keep that question in mind. We'll come to it. Okay. So agenda for the today's session is we'll briefly talk about UPSC. UPSC conducts many exams. Civil services exam is one of them. Then we'll go through the pattern of civil services exams. Then how many marks do you need to clear this exam? What is the success ratio? There is a myth about success ratio that it's only 0.15%. But actually you will see that the success ratio is actually 20%. We'll see how it comes. Then there are certain myths about UPSC exam preparation that we'll try to bust.
then how can you make a difference in your first attempt? Then there will be a full-fledged doubts clearing session. So if you have any doubts, please write it down and we'll take it towards the end of the session. If you have any technical issues, then let us know in the chat box. Otherwise, we have a full-fledged doubt clearing session towards the end. So till here, everyone is clear. Can I move ahead? Okay, thank you. Yes, so UPSC is a constitutional body and it is mandated to recruit people for different government posts. Civil services exam is one of them. There are other exams it conducts like Indian Engineering Service, Combined Medical Services, CAPF. It also conducts Indian Economic Services like that. So we are talking about the first exam, that is Civil Services exam. And this is the most prestigious exam conducted by UPSC. So don't get confused whenever someone says UPSC. So UPSC conducts many exams, but this is the most prestigious one, Civil Service exam. That's why UPSC is known with this name, right? So this exam recruits people for 24 services, not just one or two or three services, 24 services. Out of these 24, three are All India Services, IAS, IPS, and Indian Forest Service, IFOS, right? In All India Service, UPSC recruits you, then allocates you a cadre, and you lifelong belong to that cadre. Apart from these three services, there are 21 services that are central government services. These are Group A services, such as IRS IT, that is Indian Revenue Service Income Tax, then IRS Custom and Indirect Taxes, Indian Foreign Service, when you become ambassador to foreign countries, that is Indian Foreign Service, then IRTS, Indian Railway Traffic Service. People are complaining that I am not audible. Is it same for everyone? All okay? Okay. So those who are not able to hear, please check your headphones. Yes, because most of the people are saying that I am audible. All okay. Okay. Yes. So your service allocation, what service you get allocated depends upon two things. First, what do you prefer? Whether you prefer for a IAS, IPS, or you prefer for like IRS services, like Bharatiya Rajaswa Seva, Indian Revenue Services, or foreign service or railway service, what do you prefer? Your service gets allocated. And beyond that, your All India rank. Based on your rank, you get allocated. Right? So this examination is conducted in three stages. First is preliminary examination. That is objective-based exam. Right? Then mains examination, that is a subjective exam. Third is interview. Not audible. Okay. Am I not audible? This question is wrong. Am I audible? Okay. So I would request to those who are saying that I am not audible, please check your connection, because it cannot happen that I am audible to some and audible to not audible to others. Right? So from my end, it may not be a problem. Please check your connection. Yes. Okay. So let's move on to the preliminary exam. See, one thing you have to understand why UPSC conducts exam in three phases. First, it wants to check your objective ability. That can you see the things based on facts? Right? Then there is a subjective exam, mains exam. It sees that can you articulate the things? Whatever you think, can you articulate them? Can you put them on paper? क्या आप उसको लिख सकते हैं? क्या आप उसको express कर सकते हैं? और फिर interview test होता है, आपकी personality का test. Knowledge का test वो पहले ही कर चुके होते हैं. फिर आपकी personality का test होता है. Am I audible now? Okay,
So those are not for those whom for whom I'm not audible. Please see the chat box. People are writing that I am audible. हाँ, वी विल हैव इट बाईलिंगुअल. ओके, मैं हिंदी इंग्लिश मिक्स कर लेता हूँ, नो इश्यूज. ठीक है, सो मैं मिक्स करता हूँ हिंदी इंग्लिश. इट्स ओके. हरीश वी कैन नॉट गो विद इंग्लिश ओनली बिकॉज अदर पीपल आर ऑल्सो देयर. मैं मिक्स करूंगा इसको. आई विल मिक्स इट, डोंट वरी अबाउट इट. विल बी बाइलिंगुअल सेशन. ठीक है, तो यूपीएससी का क्यों वो तीन फेजेस में करता है? यूपीएससी जब ऑब्जेक्टिव एग्जाम लेता है तो वो ये चेक करना चाहता है कि क्या आप फैक्ट्स बेस्ड बात कर सकते हैं. डू यू नो द थिंग्स, कैन यू मेक आउट, क्या तुम चार ऑप्शंस में से सही ऑप्शन निकाल सकते हो, आपकी एनालिटिकल एबिलिटी है कि नहीं है. ओके, जब वो मेंस एग्जाम लेता है तो वो ये चेक करते हैं कि क्या आप अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं, कैन यू आर्टिकुलेट योर सेल्फ. वो आपसे अभी आएगा कि इसमें सिलेबस में क्या क्या होता है, तब हम वहां देखेंगे. ठीक है, तो प्रिलिमिनरी एग्जाम में दो दो तरह के एग्जाम होते हैं. एक होता है जनरल नॉलेज का, जीएस पेपर. एक होता है सी सेट, एनालिटिकल एबिलिटी, जो कि कुछ कुछ कैट से सिमिलर होता है, इसीलिए इसे क्वालिफाइंग रखा गया है सी सेट को. मेजरली जीएस पेपर वन के ही मार्क्स जुड़ते हैं. ठीक है, ओके. तो जो सिलेबस है प्रीलिम्स का, जीएस पेपर, जिसके मार्क्स जुड़ते हैं, जिसके बेस पे आप कट ऑफ क्लियर करते हैं, तब आप मेंस लिखने के लिए एलिजिबल होते हैं. ठीक है, उसमें आता है पहला करंट अफेयर्स, कि आपके आसपास क्या हो रहा है. आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, उसके बेस पे आपको नॉलेज होता है, उसके बेस पे वो क्वेश्चन आते हैं. फिर जो फाइव पिलर्स है थ्योरी के, जिसमें हिस्ट्री आता है, ज्योग्राफी आता है, पॉलिटिकल पॉलिटी एंड कॉन्स्टिट्यूशन आता है, इकोनॉमी आता है और एनवायरनमेंट आता है. ये जो पांच पिलर है इनके बेस पे थ्योरी आती है और करंट अफेयर्स के बेस पे डायनामिक क्वेश्चंस आते हैं. यहां मैंने एक एनालिसिस दिया है कि पिछले 9 सालों में यूपीएससी ने किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे हैं. यहां देख लीजिए आप, हेडिंग्स हैं करंट अफेयर्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, साइंस एंड टेक एंड एनवायरनमेंट. आउट ऑफ 100 ईच ईयर कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आप यहां देख सकते हैं कि वेर इसमें कभी भी कंसिस्टेंटली यूपीएससी एक सब्जेक्ट से ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछता. कभी किसी डोमेन से ज्यादा आता है, कभी किसी डोमेन से ज्यादा आता है. तो आपको ये जो पिलर्स हैं इनको स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा. ठीक है, वी विल सी कि कैसे स्ट्रॉन्ग करना है, कौन से टॉपिक्स कहाँ से पढ़ने होते हैं, वो भी आगे हम देखेंगे. ठीक है, जो सी सेट का पेपर है ये सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है, तो आई वुड रिकमेंड कि इसको उतना ही पढ़े जितना आप क्वालिफाई कर सके. आउट ऑफ 80 क्वेश्चन यू हैव टू अटेम्प्ट ओनली 27 करेक्ट. राइट, इसका सिलेबस ये है, जिसमें कॉम्प्रिहेंशन आता है, लॉजिकल रीजनिंग आती है, डिसीजन मेकिंग आती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग, मेंटल एबिलिटी एंड डेटा इंटरप्रिटेशन. राइट, ये बेसिक जो कैट का सिलेबस होता है, आपको उतना डिटेल में तैयारी नहीं करनी होती इसकी. इसको सिर्फ क्वालिफाइंग होता है, तो इसके आप मॉक सॉल्व करेंगे तब भी आप इसको क्लियर कर सकते हैं टूवर्ड्स द एंड. अब पीटी जो होता है, जो पीटी प्रीलिम्स टेस्ट में जो जीएस पेपर है, जो कि क्वालिफाइंग इन जिसमें जिसके मार्क्स जुड़ते हैं आपके क्लियर करने के लिए, उसकी पिछले कुछ सालों की कट ऑफ मैंने यहाँ लिस्ट की है कि 200 मार्क्स में से कितना का कट ऑफ गया है. तो आप देखेंगे कि कट ऑफ हमेशा 100 मार्क्स के आसपास रहता है फॉर जनरल कैटेगरी. तो इसका मतलब आपको अराउंड हाफ ही स्कोर करना है. आपको ये नहीं है कि सारे के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने, सारे के सारे आपको क्रैक करने हैं क्लियरली. नहीं, अगर आप आधे क्वेश्चन भी सही से अटेम्प्ट कर लेते हैं तो आप इसको इजीली क्लियर कर सकते हैं. राइट, ओके. जब आप प्रीलिम्स क्लियर कर लेते हैं तब आप मेंस एग्जाम लिखने के लिए एलिजिबल होते हैं, और मेंस एग्जाम के ही मार्क्स जुड़ते हैं.
इसीलिए जब तैयारी करते हैं तो आप मेंस के हिसाब से तैयारी करते हैं, प्रीलिम्स के लिए आप सिर्फ मॉक्स देते हैं जिससे आप प्रीलिम्स को क्लियर कर सकें। जो मार्क्स जुड़ते हैं वो हमेशा मेंस के जुड़ते हैं। ओके, तो जो मेंस एग्जाम का सिलेबस है, मैं ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मोस्ट ऑफ द, मैंने जब सर्वे किया शुरू में मुझे पता पड़ा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स कॉलेज में हैं अभी, तो आपको पता होना चाहिए कि जिस फाइट को आप लड़ने जा रहे हैं उसमें क्या, उसका वो अरीना क्या है, उसके बारे में आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए, राइट? तो ये मत सोचिएगा कि मुझे ये टॉपिक्स आते ही नहीं है तो मैं कैसे अटेम्प्ट करूंगा। ये किसी को भी नहीं आते होते शुरू में। मैं एक इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का स्टूडेंट था, मुझे कुछ भी नहीं पता था इनके बारे में, बट जब मैंने डिसाइड किया मैं यूपीएससी करना चाहता हूँ तो मैंने वन बाय वन टॉपिक्स उठाने शुरू किया और मैं इनको समझता गया और मैं एग्जाम लिख पाया। ठीक है, तो जो मेंस होता है उसमें आपके पास टोटल 7 पेपर्स होते हैं, राइट? उसमें जीएस के 5, जीएस के 4 एंड एक ऐसे का पेपर होता है जो कि कंपलसरी होता है और सबके लिए होता है, और फिर ऑप्शनल का आता है पेपर, वो हम देखते हैं आगे। तो जो जो मेन पेपर होते हैं कंपलसरी, उसमें होता है एक ऐसे का पेपर। आपको ऐसे दो ऐसे लिखने होते हैं वहां 3 घंटे में। आपको 8 ऑप्शन दिए जाते हैं, उनमें से दो ऐसे सेलेक्ट करके। इसके लिए आप पुराने साल के पेपर्स देख सकते हैं कि किस तरह के टॉपिक्स आते हैं। ठीक है, जीएस पेपर 1 ये बेसिकली हिस्ट्री और ज्योग्राफी से रिलेटेड होता है। इसमें सोसाइटी के भी क्वेश्चन होते हैं कि इंडियन सोसाइटी में क्या चेंजेस आ रहे हैं, जैसे ग्लोबलाइजेशन हो गया, राइट? कॉमन सेंस के क्वेश्चन आते हैं इसमें। सेकंड जीएस पेपर 2 है, जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटी और इंटरनेशनल रिलेशन के क्वेश्चन आते हैं। ओके, पीपल आर सेइंग दैट आई एम नॉट ऑडिबल, सो आई हैव टू डू सर्वे अगेन। एम आई ऑडिबल राइट नाउ? यस, आई एम ऑडिबल, सो आई विल कंटिन्यू। ओके, यस, सो फाइन। सो जीएस पेपर 3 विच हैज मोस्टली अबाउट इकोनॉमी, एनवायरमेंट एंड टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट और डिजास्टर मैनेजमेंट। फोर्थ पेपर इज एथिक्स, लाइक इफ यू हैव ऑल द नॉलेज बट आर यू एन एथिकल पर्सन, डू यू हैव क्वालिटीज लाइक इंटीग्रिटी, ऑनेस्टी, राइट? सो दोज क्वालिटीज आर चेक देयर। दीज ऑल पेपर्स आर ऑफ 250 मार्क्स ईच विथ 3 आवर्स एग्जाम। ओके, देन देर इज एन ऑप्शनल पेपर, राइट? यू हैव टू चूज वन ऑप्शनल एंड बेस्ड, एंड दैट ऑप्शनल हैज 2 पार्ट्स, पेपर 1 एंड पेपर 2, राइट? द ऑप्शन दैट यूपीएससी गिव्स यू फॉर ऑप्शनल पेपर आर लिस्टेड हियर। ओके, सो यू कैन सी इन द चैट बॉक्स, इफ यू फॉर एनी टेक्निकल क्वेरी और हेल्प यू कैन कॉन्टेक्ट द फॉलोइंग पीपल, राइट? ओके, यस, सो हियर आर 24 टॉपिक्स दैट यूपीएससी हैज लिस्टेड। यू कैन चूज एनी ऑफ देम, एनी वन ऑप्शन पेपर यू हैव टू चूज। यू कैन इवन चूज गुजराती लिटरेचर, इट इज देयर फॉर मेनी पीपल। व्हेन आई टीच इन द क्लासेस दे आस्क फॉर गुजराती लिटरेचर, सो यू कैन चूज गुजराती लिटरेचर ऑप्शनल ऑल्सो। एंड वन मोर थिंग रिगार्डिंग लैंग्वेज, प्रीलिम्स एग्जाम इज कंडक्टेड ओनली इन 2 लैंग्वेजेस, इंग्लिश एंड हिंदी, बट मेन्स एग्जाम यू कैन राइट इन एनी लैंग्वेज, यू कैन राइट इन गुजराती ऑल्सो। हाँ, केमिकल इंजीनियरिंग नहीं है, इट्स केमिस्ट्री। केमिस्ट्री लिस्टेड है, केमिस्ट्री आप चूज कर सकते हैं। ठीक है, ओके, अब हम आते हैं मेन इस एस्पेक्ट पे कि आपको मेंस क्लियर करने के लिए कितने मार्क्स चाहिए होते हैं। आपको क्या लगता है कि मेंस क्लियर करने के लिए, सी यहाँ वेटेज पूरी लिस्टेड है, पेपर 1 ऐसे राइटिंग 250, GS1, GS2, एवरी ऑल पेपर 250, ऑप्शन पेपर 1 एंड पेपर 2, टोटल मार्क्स 1750, राइट? एंड पर्सनैलिटी टेस्ट, द इंटरव्यू इज कंडक्टेड फॉर 275 मार्क्स, सो टोटल इज 2025। सो आई विल शो यू माई प्रोग्रेस एंड माई रिजल्ट व्हेन आई अचीव। सो मार्क्स ऑब्टेन्ड बाई मी इन डिफरेंट अटेम्प्ट्स,
On the left hand side, it is the topic and the marks, our total marks. And right hand side, in my three attempts, like 2014, 15 and 16, I gave three attempts. My marks are listed for different subjects. In 14, I could not clear. Right? In first attempt, I could not clear. In the second attempt, 2015, I went for interview, but I was in waiting list. Right? In 2016, I could clear with a rank, All India rank of 368. So if you see here, when I cleared, my overall marks were 1004. So I scored only 50% of the marks. And if you see the topper also secured 52% of the marks. So it's not like that you have to know each and everything and you have to write each and everything. If you can, agar aap aadha bhi syllabus, मतलब सिलेबस आपको पूरा करना है बट आप आधा भी उसको रिप्रेजेंट कर पाते हैं वहां पे जो क्वेश्चन पूछा गया उसको आधा भी जस्टिफाई कर पाते हैं तो आप क्लियर कर सकते हैं। आपको यही देखना है कि आप बाकियों से अच्छा कर पा रहे हैं क्या। आपको ये नहीं देखना है कि मुझे पूरा ही करके आना है, नहीं, बाकियों से आप, अगर पेपर टफ आता है तो सबके साथ दिक्कत है। ये कंपैरेटिव एग्जाम है, यहाँ कोई बेसिक नहीं होता, यहाँ सबके रिलेटिव मार्क्स होते हैं तो आपको रिलेटिवली क्लियर करना है। ठीक है, मैंने अपने तीनों ईयर के मार्क्स इसलिए लिस्ट किए कि आप एक चीज देख सकते हैं इसमें कि मेरा ईयर ऑन ईयर इंप्रूवमेंट हुआ मार्क्स में। इसमें कोई परफेक्ट नहीं होता, इसमें आपको हमेशा आप गलतियों से सीखते हैं। जब 2014 का मैंने पहला अटेम्प्ट दिया था, मैंने प्रिलिम्स क्लियर किया बट मैं मेंस क्लियर नहीं कर पाया। फिर मुझे समझ में आया कि मेरे साथ क्या दिक्कत है कि मैं अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा हूँ मेंस में, मैं आर्टिकुलेट नहीं कर पा रहा हूँ। फिर मैंने अपने इम्प्रूवमेंट किया मेंस राइटिंग पे। फिर मैंने मेंस क्लियर किया 2015 में और मैं इंटरव्यू के लिए गया, तो आप देख सकते हैं इंटरव्यू मेरे मार्क्स 160 आए थे और मैंने फाइनल लिस्ट में मैं 3 मार्क्स से मिस कर गया था। ठीक है, फिर नेक्स्ट अटेम्प्ट में मैंने उन चीजों पे वर्क किया। मेरे ऑप्शन, आई विल कम टू दैट, विल कम टू दैट, हम ये सब क्वेश्चंस लेंगे। अभी आप सुन लीजिए पूरा, एक अभी 10 मिनट वेट कीजिए, आपको फुल डाउट क्लियरिंग सेशन होगा। ठीक है, और सारी क्वेरीज आंसर की जाएंगी, डोंट वरी अबाउट दैट। ओके, अभी सुन लीजिए। ठीक है, हाँ, मेरा ऑप्शन सोशियो था, सोशियोलॉजी। ठीक है, यहां पे आप देखेंगे अगर कि मेरा हर साल इंप्रूवमेंट था हर सब्जेक्ट में, इंटरव्यू में भी इंप्रूवमेंट हुआ। ठीक है, तब जाके, क्योंकि आप धीरे धीरे समझते हैं कि इस एग्जाम में मुझे, मेरे साथ क्या दिक्कत है, इंट्रोस्पेक्शन करते हैं आप। ठीक है, ओके, एक मैं आपको दे देता हूं कि यूपीएससी कैसे, इसका ओवरऑल कैलेंडर क्या रहता है। यूजुअली इसका हर साल नोटिफिकेशन आता है फरवरी में, प्रीलिम्स आपका मई एंड या फिर जून फर्स्ट वीक में हो जाता है, मेंस आपका यूजुअली सितंबर अक्टूबर में होता है, इंटरव्यू आपका उसके नेक्स्ट साल फरवरी मार्च में होता है और रिजल्ट अप्रैल मई के आसपास आता है। इस साल ये सब गड़बड़ हो गया है क्योंकि कोरोना का टाइम चल रहा है, तो पिछले साल के इंटरव्यूज कंप्लीट नहीं हो पाए, तो इस साल अक्टूबर में प्रीलिम्स है और जनवरी में मेंस है, बट यूजुअली यही कैलेंडर रहता है जो सामने आपकी लिस्टेड है। ठीक है, ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है जो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ डिटेल में कि फॉर एग्जाम्पल 2017-18 में 990 कैंडिडेट्स ने क्लियर किया यूपीएससी, और ऐसा बोला जाता है कि 8 लाख लोग, एक्चुअली फैक्ट्स भी यही है कि 8 लाख लोगों ने प्रीलिम्स अटेम्प्ट किया था और ओवरऑल 990 लोग ही क्लियर किए। तो अगर आप सक्सेस रेट देखेंगे तो ये एक्चुअली 0.15% दिखाता है, बट रियलिटी डिफरेंट है, क्योंकि जब 8 लाख लोग अटेम्प्ट करते हैं प्रीलिम्स, उसमें से सिर्फ 12,000 लोग प्रीलिम्स क्लियर करते हैं। और मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, मैंने आज तक एक भी ऐसा सिंसियर कैंडिडेट नहीं देखा जिसने, जिसका प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ। अगर आप एक सिंसियर कैंडिडेट हैं तो आप श्योर शॉर्ट प्रीलिम्स क्लियर करेंगे। अगर आपने बेसिक, अगर आपने 5 से 6 घंटे रोज पढ़ाई की है, अगर आप सही पाथ पर चल रहे हैं, अगर आप सही गाइडेंस के अंदर हैं, तो आप प्रीलिम्स जरूर क्लियर करेंगे। तो असली मुकाबला 12,000 लोगों में ही होता है, 1,000 सीट्स के लिए, 1,000 सीट्स के लिए 12,000 लोगों में कंपटीशन होता है।
और मैं आपको एक बात बताता हूँ कि 12,000 में से भी 60% लोग होते हैं जो कि मेंस की कभी तैयारी करते ही नहीं है, वो कभी भी आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस नहीं करते। तो जब वो उसकी प्रैक्टिस नहीं करते तो 60% का कंपटीशन उनमें से भी खत्म हो जाता है, तो 7,000 पीपल तो वैसे ही बाहर हो जाते हैं, राइट? बचे 5,000 पीपल। तो एक्चुअल कंपटीशन 5,000 लोगों में है जिसमें से 1,000 लोग क्लियर करते हैं, तो सक्सेस रेट एक्चुअली 20% है, ये कभी भी 0.15% नहीं होती। क्योंकि जो सिंसियर 8 लाख में से, आप देखिए कितना सरप्राइजिंग है कि ओनली 12,000 लोग प्रीलिम्स क्लियर करते हैं और वो भी सिंसियर वाले, बाकी सब छट जाते हैं, राइट? तो आपको यही सोच ही करना है कि अगर आप 5 में से 1 आदमी का सिलेक्शन हो रहा है, इफ 1 out of 5 इज गेटिंग सिलेक्टेड, देन व्हाई कांट आई बी, तो मैं उनमें से क्यों नहीं हो सकता, राइट? अगर इतना प्रेस्टीजियस जॉब है तो उसके लिए 5 में से 1, तो ये तो बहुत इजी हुआ ना। ठीक है, यहां पे मैं कुछ मिथ्स है यूपीएससी एग्जाम के बारे में जो आज या कल सूनर और लेटर आप उसको काउंटर करेंगे, तो मैं आज ही उनको यहां एड्रेस करना चाहता हूं सीधा। मिथ नंबर 1 इज, पीपल से दैट ओनली दोज पीपल क्लियर दिस एग्जाम हु हैव गुड इंग्लिश ग्रामर वोकेबलरी और हैव गुड राइटिंग स्किल्स। आप लोगों ने बहुत सुना होगा कि यूपीएससी में मेंस लिखना पड़ता है, उसके लिए अच्छी इंग्लिश होनी चाहिए, आप अपने आप को कुछ फ्लावरी लैंग्वेज लिखनी पड़ती होगी ऐसे में। मैं आपको एक बात बताता हूं, मेरा बैकग्राउंड बता देता हूं कि मैं राजस्थान बोर्ड से, स्टेट बोर्ड से हिंदी मीडियम का स्टूडेंट रहा हूं 12th तक, ठीक है? तो आप समझ सकते हैं एक स्टेट बोर्ड हिंदी मीडियम वाले की इंग्लिश ग्रामर कितनी हो, कैसी होगी, और वोकेबलरी कैसी होगी। बट फिर भी मैंने एग्जाम इंग्लिश में ही लिखा था और मैं उसको क्लियर कर पाया, राइट? तो यूपीएससी को कभी भी ये नहीं चाहिए होता कि आप कितनी फ्लावरी बातें कर सकते हैं, उनको ये कि आपको ग्राउंड लेवल नॉलेज है क्या, क्या आपको कंसेप्ट समझ में आते हैं क्या, क्या आप प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं क्या। व्हेन यू आर इन द फील्ड यू हैव टू सॉल्व प्रॉब्लम्स, राइट? आपको क्या लगता है यूपीएससी, आप यूपीएससी वो क्यों रिक्रूट कर रहा है, किस जॉब के लिए रिक्रूट कर रहा है? ये आपको रिक्रूट कर रहा है ताकि आप ऐसी सिचुएशंस हैंडल कर सके, जैसे कोरोना क्राइसिस हुआ, कभी फ्लड्स आ जाते हैं, कभी रायट्स होते हैं सिटी में, कभी आपको, अगर आप इनकम टैक्स में, तो आपको रेट्स कंडक्ट करनी पड़ती है, राइट? तो ये सब अनएंटिसिपेटेड सिचुएशंस हैं जिनको आप पहले से प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि वहां क्या होगा। तो आपको एक कंसेप्चुअल क्लैरिटी होनी चाहिए कि आप कैसे अप्रोच करते हैं इश्यूज को, वो आपको तब आएगा जब आप अपना ईमानदारी से पढ़ाई करेंगे, आप चीजों की प्रॉब्लम को सॉल्व समझेंगे, रूट कॉज समझेंगे और सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। तो वो कोई भी एक कॉमन सेंस का आदमी लिख सकता है कि इस प्रॉब्लम के ये कॉजेस हैं और इसके ये कॉन्सिक्वेंसेस हो रहे हैं और ये सॉल्यूशन है, आपको बस इतना ही एड्रेस करना है। तो इसमें कोई फ्लावरी लैंग्वेज नहीं होने की जरूरत है। एक दूसरी मिथ जो है वो कहते हैं कि यू हैव टू स्टडी फॉर 13-14 आवर्स अ डे, यू हैव टू गिव अप एवरीथिंग, यू हैव टू लॉक योर सेल्फ इन द रूम। ऐसा कुछ नहीं है, मैं आपको बताता हूं, मैंने यूपीएससी दिया अपने जॉब के साथ, आई वॉज वर्किंग, मैंने कभी अपना जॉब नहीं छोड़ा और मैं दिन में सिर्फ 6 से 7 घंटे पढ़ता था, ठीक है? और 6 से 7 घंटे मोर देन सफिशियंट होते हैं आपको सब कुछ, क्योंकि जब देखिए आप 2 घंटे न्यूज़पेपर पढ़ेंगे, 4 घंटे आपने थ्योरी पढ़ेंगे, अगर आप किसी गाइडेंस में हैं तो वहां आपकी थ्योरी कवर हो जाती है, आपको सिर्फ करंट अफेयर्स पढ़ने होते हैं और अपनी थ्योरी को रिलेट करना होता है। तो इसके लिए आपको 13-14 घंटे क्यों चाहिए? क्या आपको लगता है कि ह्यूमन माइंड की इतनी कैपेबिलिटी है कि वो 13-14 घंटे फोकस कर सकता है? ये पॉसिबल नहीं है, राइट? थर्ड मिथ जो है वो ये बोलते हैं कि यू हैव टू रीड अलॉट फ्रॉम मल्टीपल सोर्सेस टू क्रैक दिस एग्जाम, कि यू हैव टू नो एवरीथिंग अंडर द सन। देखिए ये एक मिथ है कि आपको मल्टीपल सोर्सेस से पढ़ना है, आप मेरी एक बात समझिए, जो इंसिडेंट यूपीएससी करंट अफेयर्स से पूछता है उसके पीछे क्या थ्योरी है उससे पूछता है। अगर आपको पता है कि आजू बाजू क्या हो रहा है, उसके थ्योरी आप अगर कंसेप्चुअल क्लैरिटी ले लेते हैं, तो आप भले 5 सोर्स से पढ़िए, भले 10 सोर्स से पढ़िए, आपको कोई कुछ नया नहीं बता दे, आपको वही चीज बताएगा हर कोई, क्योंकि कुछ, क्योंकि सच फैक्ट तो फैक्ट होता है,
बस एक्सप्रेस करने का तरीका अलग होता है। तो कभी भी मल्टीपल सोर्सेस के पीछे मत भागिए, आपको सिर्फ समझना है कि इसके पीछे कंसेप्ट क्या था। वो आपको कोई कहीं से एक जगह से पता पड़ता है तो उसको ट्रस्ट कीजिए, राइट। तो ऐसा क्या है जो डिफरेंस लाता है कि 8 लाख लोगों में से 1,000 लोग क्लियर कर रहे हैं, या 5,000 जो सिंसियर कैंडिडेट्स हैं उनमें 1,000 लोग क्लियर कर रहे हैं? तो ऐसी क्या चीज है जो कि डिफरेंस लाती है आपकी प्रिपरेशन में? देखिए, पहला तो है हार्डवर्क, एक सिंसियरिटी होती है कि इसमें मुझे शॉर्टकट्स नहीं ढूंढने, मुझे बिना समझे कोई चीज रटनी नहीं है, बिना समझे कोई पका पकाया मटेरियल ऐसे नहीं लेना, मुझे समझना है, ठीक है, स्पेशली इन योर फर्स्ट अटेम्प्ट। क्योंकि क्या होता है कि आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड अलग होता है और यूपीएससी थोड़ा सा अलग डिमांड, अप्रोच अलग होती है यूपीएससी की, तो उसके लिए आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में थोड़ा ज्यादा फोकस करना होता है, जिसमें आपका इंटेलेक्ट, आपका दिमाग डेवलप होता है कि अच्छा चीजों को कैसे एनालिसिस करना है, कैसे अप्रोच करना है, कैसे सॉल्व करना है। देखिए, जॉब की जो रिक्वायरमेंट है वैसे ही आपको सोचना पड़ेगा ना। अगर इतना बड़ा जॉब, वर्ल्ड का टफेस्ट एग्जाम है, इतनी बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी देता है आपको, इतनी सी उम्र में, आपको इतनी सी उम्र में एक जिला हेड करने को देते हैं, 5 लाख लोग आपको हैंडल करने के लिए दिए जाते हैं, तो आपको सोचना भी तो उसी तरह से पड़ेगा ना। तो इन चीजों में कोई शॉर्टकट नहीं है, ठीक है। एक ऐसा कहा जाता है कि व्हेन टैलेंट डज नॉट वर्क हार्ड, द हार्ड वर्क बीट्स द टैलेंट। आप में टैलेंट हो सकता है, बट अगर आप हार्ड वर्क नहीं करेंगे तो मार्क माय वर्ड्स, हार्ड वर्क जो करेगा वो बिना टैलेंट के भी इस एग्जाम में निकाल सकता है, ठीक है। कभी इस गलत में मत रहिए कि मैं, मुझ में टैलेंट है तो मैं कर लूंगा। थोड़ा हार्डवर्क आपको हर किसी को डालना होता है, ठीक है। फिर कमिटमेंट, देखिए फेलियर पार्ट है, फेलियर जब भी होता है वो आपको ये नहीं कि मेरा एग्जाम नहीं निकला, जैसे मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट नहीं निकला था तो मैं इसमें दिल पे नहीं, मैंने ये नहीं माना कि यार मैं अब कर नहीं सकता, नहीं, मैंने इंट्रोस्पेक्ट किया कि अच्छा इस बार मैं इसलिए क्लियर नहीं कर पाया, ओके, मुझे सिर्फ उसी चीज पे फोकस करना है ताकि मैं अब बाकी निकाल लूंगा। फर्स्ट अटेम्प्ट में जब मैंने एग्जाम दिया, मैंने प्रीलिम्स क्लियर किया, मेरा मेंस नहीं निकला, मुझे समझ में आया कि अच्छा मेरी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं है, मैं अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा हूँ, राइट। तो फिर मैंने क्या किया, मैंने अपनी नीस जो कि 6 ईयर ओल्ड थी उसकी मैंने 4 लाइनर की कॉपी उठाई, मैंने कर्सिव राइटिंग सीखी, वीडियोस देखे मैंने यूट्यूब पे और मैंने कर्सिव राइटिंग सीखी कि अच्छा मेरा मेंस निक, मैं अगर राइटिंग सही कर लूंगा तो मेरा मेंस निकल जाएगा क्योंकि मेरे पास कंटेंट है, बट मेरी हैंडराइटिंग अच्छी नहीं। मैंने अपनी हैंडराइटिंग सुधारी, महीना भर लगा, मैंने कर्सिव राइटिंग सीखी। फिर मैंने जब मेंस क्लियर किया, मैं इंटरव्यू देने गया, मेरा इंटरव्यू नहीं निकला, तब मुझे समझ में आया कि अच्छा आई मे नॉट बी गुड एट एक्सप्रेसिंग माई सेल्फ। तब मैंने बहुत वर्क किया अपनी पर्सनैलिटी पे कि मैं अपने आप को एक्सप्रेस कैसे करूं फेस टू फेस इंटरव्यू में। तो थर्ड अटेम्प्ट में मेरा निकला। तो ये परसिवरेंस बोलते हैं, जिसको कमिटमेंट बोलते हैं, कि अगर आपने डिसाइड कर लिया कि आपको ये निकालना है तो आप ये नहीं सोचते कि मेरी किस्मत खराब थी, मेरा नहीं, मैं क्यों फेल हुआ। यही वही अप्रोच है जो मैंने पहले बताया कि प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच होनी चाहिए, कि अच्छा मेरे साथ क्या प्रॉब्लम है जो आपको सोसाइटी में सॉल्व करनी है, पहले अपने साथ सॉल्व करो कि अच्छा मेरे साथ ये प्रॉब्लम है, ठीक है, अगर ये सुधार लूंगा तो मैं निकाल लूंगा, ठीक है। फिर आप एक प्रॉब्लम सॉल्व करते हो, नेक्स्ट प्रॉब्लम सामने आती है जो कि हिडन थी पहले, कि अच्छा ये प्रॉब्लम है मैं निकाल लूंगा। बहुत लोग गिफ्टेड होते हैं आप में से, जिनको जिनका पर्सनैलिटी बहुत अच्छा है, जो पहले से सब निकाल, जो बस जिनको बस प्रीलिम्स निकालना है वो मेंस और इंटरव्यू निकाल सकते हैं। कई होते हैं जो प्रीलिम्स के लिए अच्छे हैं, इंटरव्यू के लिए अच्छे हैं, बट उनका मेंस में दिक्कत है, तो उनको अपने आप आइडेंटिफाई होगा ड्यूरिंग द प्रिपरेशन, बट जब आप अपने साथ ऑनेस्ट है। अगर आप अपने साथ ही ऑनेस्ट नहीं है, अगर आप घर वालों को भी झूठ बोलते हैं कि हाँ मैं रूम में बैठ के पढ़ाई कर रहा हूं, बट आप अंदर बैठ के आपका मन नहीं लग रहा है, आपको मोटिवेशन नहीं आ पा रहा है, तब आप जाके प्रॉब्लम में आ जाता है कि जब आप कमिटमेंट नहीं दिखा पाते। एंड थर्ड एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो इस एग्जाम में बहुत मैटर कर जाती है उन लोगों के लिए स्पेशली जिनको पहले ही अटेम्प्ट में निकालने का होता है, वो है गाइडेंस। कारण यह है कि आप अगर सिलेबस देखेंगे तो ऑन पेपर सिलेबस बहुत बड़ा है, ठीक है, आप देखेंगे तो आपको लगेगा अरे इतना सिलेबस है, बट और दिक्कत क्या आती है कि हमारी ह्यूमन माइंड की कैपेसिटी बहुत लिमिटेड है। तो अगर
Just a second. अच्छा, इश्यूज आ रहे हैं, ठीक है, मैं रीलोड कर लेता हूँ। ओके, मैं एक बार इसको रीलोड कर लेता हूँ, ठीक है, ताकि जिनको इश्यूज आ रहे हैं उनके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अच्छा, आई हैव रीलोडेड। आई थिंक आपकी प्रॉब्लम अब सॉल्व होनी चाहिए। आप भी रीलोड कर सकते हैं अपना सेशन। तो आई आस्क वन मोर टाइम, एम आई ऑडिबल? एवरीथिंग इज फाइन नाउ? ऑडियो वीडियो? यस, ओके, थैंक यू। ओके, सो आई स्टार्ट फ्रॉम द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, दैट इज गाइडेंस। गाइडेंस का क्या क्यों रिक्वायरमेंट है? जैसा मैंने आपको बताया कि इसका सिलेबस बहुत बड़ा है, ठीक है, उसके इसके कारण क्या होता है कि और बट यूपीएससी ऐसा नहीं कि पूरा सिलेबस आप कभी भी देखेंगे सिलेबस बड़ा है, बट अगर आप एग्जाम के पैटर्न को देखेंगे तो ये मोस्टली करंट अफेयर्स के इश्यूज को पकड़ता है और थ्योरी से उठाता है। तो इसका मतलब यह है कि आपको सारा सिलेबस करने की जरूरत नहीं है, और उसमें से भी आप देखेंगे कि क्वालिफाइंग के लिए सिर्फ 50% मार्क्स चाहिए होते हैं। चाहे प्रीलिम्स ले लो, प्रीलिम्स में 200 में से 100 मार्क्स चाहिए होते हैं कट ऑफ के लिए, चाहे मेंस ले लो, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि आपको स्मार्ट स्टडी करनी है। कहते हैं मंकी वर्क इज बेटर देन टंकी वर्क, तो आपको स्मार्ट स्टडी करनी है। स्मार्ट स्टडी के लिए क्या होता है कि आपको एक अगर ऐसा पर्सन हो जिसको ये नॉलेज है कि यूपीएससी मोस्टली इस चीज से तो पूछेगा ही पूछेगा, तो वो अगर गाइडेंस आपके पास होता है तो आप एक जल्दी ग्रो करते हैं, आप जल्दी प्रोग्रेस करते हैं। एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, जैसे सपोज करिए आप माउंटेनियरिंग के शौकीन हैं, आपने बहुत ट्रेनिंग ली है माउंटेनियरिंग की कि अच्छा रॉक क्लाइंबिंग कैसे करते हैं ये सब, बट अगर जब भी आप माउंट एवरेस्ट की माउंटेनियरिंग के लिए जाएंगे तो आप हमेशा एक शेरपा हायर करते हैं लोकल। क्यों करते हैं? क्योंकि वो शेरपा उस सिचुएशंस में रहा है, उसको पता है कि किस पॉइंट पे प्रॉब्लम आ सकती है, और अगर प्रॉब्लम आ रही है तो उसको सॉल्व कैसे करना है, क्योंकि आप उस सिचुएशन में कभी रहे नहीं है, राइट? वो शेरपा रहा है, बट अल्टीमेट क्लाइंबिंग तो आप ही करेंगे, चढ़ेंगे आप ही उस पर, आपकी ट्रेनिंग जो आपने पहले लिए लाए वो आपको काम आएगी, पर वो शेरपा आपको गाइड करता जाएगा, अच्छा यहां मत जाइए, यहाँ एक्स्ट्रा एफर्ट लग सकता है, यहां मत जाइए, यहाँ आपका यहाँ आप गिर सकते हैं, राइट? तो आपको एक बार में ही आपको पूरा माउंटेनियरिंग करा सकता है, वो आपको माउंट एवरेस्ट तक चढ़वा सकता है। यही आपका यूपीएससी एग्जाम है कि तैयारी आप ही करेंगे, एग्जाम भी आप ही देंगे, बट उसको एफिशिएंट कैसे बनाना, हर स्टेप पे एक हैंड होल्डिंग की जरूरत होती है, ठीक है। तो आप जब हैंड होल्डिंग आपको एक मिल जाती है तो आपकी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ होती है, ठीक है। इसमें भी मैंने जैसे नीचे लिखा है कि प्रॉब्लम क्या आती है कि हम गाइड होने के बाद भी हम क्लियर कई लोग नहीं कर पाते, क्यों? क्योंकि वो अपने गाइड को कभी ट्रस्ट नहीं करते, उनको हमेशा डाउट में रहता है यार कि ये एक सफिशिएंट बताया कि नहीं बताया, मैं कहीं और से पढ़ लेता हूँ इस टॉपिक को, मैं थोड़ा और से कहीं डाल लेता हूँ। यही एक प्रॉब्लम आ जाती है जहां हम अपना कीमती समय वेस्ट करते हैं, वी वेस्ट अवर प्रिशियस टाइम। यूपीएससी में एक एक दिन के 6-6 घंटे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, राइट? आप देखिए इतने लोग कम्पीट कर रहे हैं तो आपको एफिशिएंट होना पड़ेगा, ठीक है। इसीलिए जब आप देखते हैं कि सारे रिजल्ट्स मोस्ट ऑफ द बहुत सारे रिजल्ट्स दिल्ली से क्यों आते हैं, क्योंकि गाइडेंस का इजी एक्सेस रहता है उनके पास, राइट? तो अगर आज से अब यहाँ पे गाइडेंस आपको जहां मिल रहा है, यहाँ इकोसिस्टम अभी अहमदाबाद तैयार, जैसे आप लोग ज्वाइन देख रहे होंगे कि इकोसिस्टम अभी रेडी हो रहा है, वहां दिल्ली में पहले से इकोसिस्टम था तो वो एक एफिशिएंट काम कर रहा था। अब जो तो इकोसिस्टम आपको मिल रहा है कहीं भी, देखिए गाइडेंस में ये नहीं होता कि वो टीचर बेटर है ये टीचर, मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, हमेशा ये होता है कि टीचर हमेशा अपना एफर्ट डालता है,
आपको बस उससे गाइडेंस लेते रहना है कि तैयारी आपको करनी है कि अच्छा ये पॉइंट्स में क्लियर करने के लिए, जब भी आपको डाउट्स आए को क्लियर करने के लिए एक पर्सन हो आपके पास, बस इतना ही मैटर करता है जो आपको पर्सनल अटेंशन दे सके, राइट। और आप उस पर ट्रस्ट करना चाहिए, अगर आप उसको ट्रस्ट नहीं करेंगे तो आप फिर मल्टीपल सोर्सेज में जाएंगे, टाइम वेस्ट करेंगे, कुछ नया नहीं मिलेगा, उसकी बजाय पढ़ा, कंसेप्ट क्लियर किया या किसी ने आपको पढ़ा दिया कोचिंग में तो कंसेप्ट क्लियर हो गया और आप बस उसका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट देखिए, राइट। हाँ, अब आता है स्टडी मटेरियल। ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है स्टूडेंट्स का कि सर स्टडी मटेरियल क्या रेफर करें। देखिए मैं आपको बताता हूं, अगर आपने कोई गाइडेंस ले रखा, अगर आप किसी ने आपने कोई कोचिंग ज्वाइन कर रखी है तो पहले वहां सुनिए कि वो आपको क्या बता रहे हैं। अगर आप ऐसा है इंथू आप में कि आपको खुद से ही करना है, तब इसमें आता है कि तब आपको एक्स्ट्रा एफर्ट डालना पड़ेगा जिसमें आपको बहुत टाइम देना पड़ेगा एनालिटिकल एबिलिटी डेवलप करने के लिए। उसमें यह होता है कि एक न्यूज़पेपर आपको रोज पढ़ना है कि क्या हो रहा है आपका अराउंड। यूपीएससी हमेशा बी इट प्रिलिम्स बी इट मेंस बी इट इंटरव्यू, हर चीज में उनका फिक्स है आसपास, क्योंकि देखिए आपको आपको हायर कर रहे हैं, आपको रिक्रूट कर रहे हैं, वो इसीलिए कर रहे हैं कि आप आसपास की प्रॉब्लम सॉल्व कर पाओगे, क्या आप लोकल लोकली एडमिनिस्टर कर पाओगे लोगों, क्या आप पुलिसिंग कर पाओगे, क्या आप टैक्स कलेक्ट कर पाओगे, क्या आप रेलवे चला पाओगे, ये सब प्रॉब्लम्स आपको रियल टाइम में सॉल्व करनी होगी, तो रियल टाइम का अवेयरनेस होना चाहिए, राइट। इसीलिए न्यूज़पेपर में जो क्रेडिबल न्यूज़पेपर है, हिंदू है, इंडियन एक्सप्रेस है, मैगजीन्स हुई, योजना कुरुक्षेत्र। बट मैं आपको एक चीज कहूंगा, योजना कुरुक्षेत्र पर अभी मत जाइए शुरू में, जो भी अभी स्टार्ट कर रहे हैं, राइट। वही क्या होता है कि योजना कुरुक्षेत्र बने एक अलग ऑडियंस के लिए है, एक मैच्योर ऑडियंस के लिए बने, आप अभी इनिशियल फेज में है तो अभी आपके लिए थोड़ा सा वो बाउंसी हो जाएगा। पहले आप न्यूज़पेपर पढ़िए और अगर कोई पढ़ा रहा है आपको तो उससे सुनिए, नहीं तो अगर आप अपनी थ्योरी खुद से करना चाहते हो तो पहले अपने थ्योरिटिकल पिलर्स को स्ट्रांग कीजिए, राइट। फिर आते हैं कोर सब्जेक्ट्स। ये जो 6 पिलर्स मैंने आपको प्रीलिम्स के टाइम बताए थे, जैसे 5 तो ये हो गए, हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी साइंस एंड टेक्नोलॉजी इकोनॉमिक्स एंड एनवायरनमेंट, ये 6 टॉपिक्स आपके स्ट्रांग होने चाहिए, मोस्टली एनसीईआरटी से आते हैं। फिर करंट अफेयर्स आप पढ़ सकते हैं, इनके भी बुक्स होती हैं वो सब आपको बता देंगे, ठीक है। एंड में मैं एक ही बात कहना चाहूंगा, इसको हमेशा याद रखिएगा कि मोटिवेशन इज व्हाट गेट्स यू स्टार्टेड, हैबिट इज व्हाट कीप्स यू गोइंग, ठीक है। ये सेशन से आपको मोटिवेशन मिल सकता है बट आपकी हैबिट आप डेवलप करेंगे कि आप रोज ऑनेस्टली न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, 2 ढाई घंटे उसको दे रहे हैं, आपने थ्योरी पढ़ रहे हैं, ठीक है, कोई पढ़ा रहा है तो उसको रेगुलरली अटेंड कर रहे हैं, जो पढ़ा रहा है उस पर पूरी तरह से ट्रस्ट कर रहे हैं, राइट। आपने रेगुलरली मॉक्स दे रहे हैं, आप प्रीलिम्स और मेंस की पढ़ाई में सेपरेशन नहीं कर रहे हैं, आप पढ़ते हैं हमेशा मेंस के लिए हैं, प्रीलिम्स के लिए आप मॉक्स देते हैं, राइट। कोई अलग से पढ़ाई नहीं होती प्रीलिम्स की, तो आप प्रीलिम्स के लिए पढ़ते पढ़ते मेंस के मॉक्स और प्रीलिम्स के मॉक्स देने बहुत जरूरी है। आप ऑब्जेक्टिव पेपर सॉल्व कीजिए, आप सब्जेक्टिव पेपर सॉल्व कीजिए, आप लिखिए उनको आंसर्स को और आप चेक करवाइए अपने टीचर से, राइट। खुद से लिख के चेक करवाइए, नहीं तो कोई आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए। ओके, आई टेक द क्वेश्चंस, जस्ट होल्ड ऑन, इट्स द लास्ट स्लाइड, 5-10 मिनट रुकिए, आपके सारे क्वेश्चंस एड्रेस होंगे, चिंता मत करिए, ठीक है। हाँ बट ओके, मैं ये कह रहा था कि हाँ, आप रेगुलरली अपना मॉक्स लिखिए और इंटरव्यू की तैयारी तभी कीजिए जब आप एक बार अपना मेंस के आपने मेंस क्लियर मेंस के आप लिख के आ चुके हैं, उसके बाद आप इंटरव्यू तैयारी कीजिए। मैं इंटरव्यू 2 बार दे चुका हूं तो मुझे पता है कि इंटरव्यू के लिए किस तरह से एक पैटर्न होता है, ठीक है, उसकी जरूरत नहीं है अभी, अप टू मेंस आपको उसमें इतना पढ़ने की जरूरत नहीं है, राइट। तो आप पहले मेंस पे फोकस कीजिए और प्रीलिम्स के मॉक दीजिए और मेंस की मेन आंसर राइटिंग कीजिए, ठीक है। हैबिट डेवलप कीजिए, हैबिट ओनली विल गेट यू थ्रू। एक बार कर लिया, 2 दिन जोश में आके कर लिया, फिर छोड़ दिया, ये नहीं चलेगा। आप एक कंसिस्टेंसी बनाइए, शुरू में देखिए दिक्कत आएगी आपको, थोड़ा बोरिंग भी लगेगा क्योंकि आपका बैकग्राउंड वैसा नहीं होगा, जैसे मेरा भी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड था, मुझे भी थोड़ा अजीब सा लगता था, बट जब मैंने महीना भर पढ़ाई करी तब तो मुझे समझ में आया कि कितना इंटरेस्टिंग है, इतनी सारी चीजें जो है जो मुझे पता ही नहीं थी कि हो रही है मेरे अराउंड,
एनालिटिकल एबिलिटी। देखिए इस एग्जाम का एक प्लस पॉइंट क्या है, अगर आप भगवान ना करे अगर आप नहीं भी क्लियर कर पाते हैं, तो इट मेक्स यू वेरी गुड पर्सन, अ बेटर पर्सन, बेटर अवेयर पर्सन। आप जिस भी फील्ड में जाएंगे आप बहुत अच्छा करेंगे, क्योंकि आपकी एनालिटिकल एबिलिटी आ जाती है, आपको एक नॉलेज आ जाता है कि क्या हो रहा है आपके आसपास। नोबडी कैन फूल यू देन। आप जिस भी फील्ड में जाएंगे आप एक्सेल करेंगे, ये इस एग्जाम की बहुत बड़ी खासियत है। ठीक है, तो अब विल गो ऑन टेकिंग बुकलेट। ओके, नाउ विल टेक योर डाउट्स। सॉरी आई मिस फ्यू डाउट्स विच वेंट अबव द चैट। नाउ यू कैन स्टार्ट राइटिंग योर डाउट्स वन बाय। सी डोंट हरी इट, वी हैव एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम, विल टेक ईच एंड एवरी क्वेश्चन इन डिटेल, सो डोंट वरी अबाउट दैट। यस प्लीज पुट योर क्वेश्चन हियर। सो आई टेकिंग फर्स्ट क्वेश्चन, सर व्हाट इज बेटर टू स्टार्ट ऑप्शनल प्रिपरेशन फर्स्ट और अदर जीएस पेपर्स? ठीक है, देखिए जहां तक मेरी समझ मेरी अंडरस्टैंडिंग है, शुरू में आप जीएस से शुरू कीजिए, राइट? ऑप्शनल का ये है कि अगर आपको कोई अच्छा गाइडेंस मिल रहा है, देखिए ऑप्शनल आप खुद से शुरू करेंगे तो क्या होगा, आप बहुत जल्दी उसमें से बाहर आ जाएंगे, क्योंकि ऑप्शनल थोड़ा सा टेक्निकल होता है। ऑप्शनल के लिए आपको गाइडेंस की जरूरत होती है, तो अगर आपको गाइडेंस मिल रहा है अच्छा, तब तो आप ज्वाइन कर लीजिए ऑप्शनल। खुद से अभी मत कीजिए, पहले अपनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप कीजिए जीएस के लिए, राइट? और वो अंडरस्टैंडिंग आपको बहुत हेल्प करेगी आपके ऑप्शनल में। अच्छा, अब मैं सर हाउ कैन प्रिपेयर बोथ प्रीलिम्स एंड मेंस बोथ सेम टाइम? यस ठीक है, देखिए अच्छा ओके, अब मैं एक क्वेश्चन ले लिया ले लेता हूं कि प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी एक साथ कैसे करें। देखिए मैं आपको जैसे बताया कि प्रीलिम्स की कोई अलग से तैयारी नहीं होती है, यू डोंट हैव टू प्रिपेयर सेपरेटली। ओके, प्रीलिम्स में भी वही क्वेश्चन आते हैं जो मेंस में आते हैं, बस एक्सप्रेस करने का तरीका अलग होता है। प्रीलिम्स में थोड़ा इजी होता है, दैट यू आर गिवन फोर ऑप्शन, आपको नॉलेज है तो ठीक है, अदरवाइज आप एजुकेटेड गेस करके एलिमिनेट करके एलिमिनेट स्ट्रेटेजी अपना के यू कैन स्टिल क्लियर द क्वेश्चन। मेंस में बस आपको एक्सप्रेस करना होता है, उस सेम टॉपिक पे यू हैव टू राइट 200 वर्ड्स, राइट? सो मेंस में क्या एक फॉर्मेट होता है अप्रोच करने का, कि इफ एनी प्रॉब्लम इज देयर यू विल स्टार्ट विद द कॉजेज ऑफ इट, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, समाज पे असर क्या पड़ रहा है और उसका सॉल्यूशन क्या है, ये अप्रोच होती है। तो जो भी आप प्रीलिम्स के लिए तैयारी करते हैं उसको आप ओवरऑल तैयारी, एक टॉपिक आपने पढ़ा, समझिए आपने एजुकेशन सेक्टर का टॉपिक उठाया, अब इंडियन एजुकेशन सेक्टर में प्रीलिम्स के हिसाब से क्या है कि फैक्ट्स फिगर्स क्या है, कितना लिटरेसी रेट है, प्राइमरी एजुकेशन में क्या इश्यूज है, सेकेंडरी में क्या इश्यूज है, मेंस में आप उसके सॉल्यूशन की भी बात करते हैं, राइट? तो सेम टॉपिक को आपको पढ़ना है तो उसमें कोई अलग से तैयारी नहीं करते, आप सेम ही तैयारी करते हैं जो कि मेंस तक आपको हेल्प करता है। ठीक है, अब यहाँ लोग पूछ रहे हैं कि बहुतों ने 10th क्लियर किया है, 12th क्लियर किया है और कुछ कॉलेज में है, तो उनको कब शुरू करना चाहिए? ठीक है, देखिए इस एग्जाम का एक प्लस पॉइंट ये होता है, अगर आप अर्ली स्टार्ट करते हैं कि एक प्रोग्रेशन, देखो गवर्नमेंट सर्विस में क्या होता है कि प्रोग्रेशन जो है आपके करियर का वो इयर्स आपकी आपका एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है, इसमें परफॉर्मेंस बेस्ड प्रमोशन नहीं होता, राइट? फॉर एग्जाम्पल आप जैसे मैं मेरी जॉब में, जैसे मेरी जॉब में 4 ईयर्स में आप असिस्टेंट कमिश्नर से डेप्यूटी कमिश्नर बनते हैं, 8 ईयर्स में आप ज्वाइंट कमिश्नर बनते हैं, 12 ईयर्स में एडिशनल कमिश्नर और 16 ईयर्स में आप कमिश्नर बनते हैं, राइट? तो ईयर्स फिक्स है, तो आप जितना अर्ली एंटर करेंगे आपके चांसेस टू गो टू हाईएस्ट लेवल, जो कि मोस्ट रेस्पेक्टेड प्लेस है इंडिया में, कैबिनेट सेक्रेटरी की हाईएस्ट सिविल सर्वेंट, वहां तक आप बहुत जल्दी जा पाते हैं। अगर आप 23 की एज में एंटर कर जाते हैं तो यू हैव वेरी हाई चांसेस टू गो टू दैट लेवल। तो अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि आपका करियर आप यही रखना चाहते हैं, तो आई वुड रिकमेंड कि आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी क्लियर कीजिए। अगर आपको ये लगता है कि नहीं मुझे, कुछ लोग होते हैं जो रिस्क कम लेना चाहते हैं, या कुछ लोग होते हैं जो पहले कुछ और एक्सप्लोर करना चाहते हैं, तो वो अपना ग्रेजुएशन कीजिए 1-2 साल, अगर आपको जॉब करना आप जॉब कीजिए, आपको एक्सपीरियंस मिलेगा उस साइड का, फिर आप इस फील्ड को ट्राई कीजिए। तो ऐसा नहीं है कि आपको कॉलेज के बाद ही करना चाहिए, लेट हो गया तो कुछ नहीं। नहीं, मैंने जब किया था मैंने 27 ईयर्स की एज में दिया था, राइट? तो मैंने पहले प्राइवेट में काम किया थोड़े साल, क्योंकि मुझे नॉलेज ही नहीं था कि यूपीएससी का कोई बारे में, तो मेरे साथ तो ये ट्रेजेडी थी कि मुझे अवेयरनेस नहीं थी इसके बारे में। आप लकी हैं कि आपको अभी से अवेयरनेस है, तो अगर आपने डिसाइड किया कि आपको यही फील्ड फैसिनेटिंग लगता है, जो कि है भी,
अगर आपको लगता है तो प्लीज स्टार्ट एंड ट्राई टू फिनिश एज सून एज पॉसिबल। अपनी 21, 23, 24, 23 के एसबी में देंगे तो आपके पास बहुत हाई चांसेस है कि आप टॉप मोस्ट पोस्ट तक जाएंगे। और टॉप मोस्ट पोस्ट के लिए मैं जब बोलता हूं तो मैं ऐसे ही नहीं बोलता हूं कि लालच है कि आप ऊपर तक जाएंगे आपको प्रेस्टीज में, नहीं, टॉप मोस्ट पोस्ट तक जब आप जाते हैं तो आप बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं पॉलिसी मेकिंग में। आप यहाँ पे भी करेंगे बट बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, जितना ऊपर धीरे धीरे जाते जाएंगे उतना बड़ा आपका रोल आता जाएगा। हर एज लेवल पे आप एंटर कर सकते हैं, हर प्रमोशन के बाद आप बड़े लेवल पे जाके पॉलिसी मेकिंग करते हैं, बट आप जितना ऊपर जाएंगे आप कॉमन सेंस है ना, जितना ऊपर जाएंगे आप उतना ही ज्यादा आपकी वॉइस डोमिनेटिंग होगी, तो आप उतना देश के लिए कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, राइट। सो उसमें कोई हार्म नहीं है आप कब एंटर करते हैं, बट अर्ली अर्ली पॉसिबल इट्स गुड। ठीक है, अब क्वेश्चंस ले लेते हैं। अब अपने क्वेश्चंस लिखिए। अच्छा, जैसे एक ने क्वेश्चन पूछा है कि आई हैव कंप्लीटेड 17 इयर्स ऑफ माय डिफेंस सर्विस, आई एम 34 इयर्स ओल्ड, शुड आई जॉइन। इसमें आपको बहुत बेनिफिट इस तरह से है क्योंकि आपने पहले ही गवर्नमेंट सर्विस में काम किया हुआ है, तो आपको गवर्नमेंट रिलैक्सेशंस देती है, आपके प्रमोशंस में भी रिलैक्सेशंस होता है। ठीक है, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि आपको एक्सपीरियंस है पहले से गवर्नमेंट सर्विसेज का। तो आई वुड रिकमेंड कि जब आप वहां से छोड़ चुके हैं तो आपको इसके लिए करना चाहिए तैयारी। ठीक है सर, मैं अभी कॉलेज फर्स्ट ईयर हूँ, आई सपोज कि मैं प्रिपरेशन स्टार्ट करता हूँ तो मे बी देर ग्रेजुएशन खत्म होते सिलेबस बदल तो नहीं जाएगा। देखिए, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। एक बार आपने क्वेश्चन पूछना एक बार रोक दीजिए क्योंकि क्वेश्चन सबको काम आएगा, फिर हम क्वेश्चन लेना फिर से शुरू करेंगे। ठीक है, ये इन्होंने क्वेश्चन पूछा है कि मैं अभी अर्ली स्टार्ट कर रहा हूँ, बाद में अगर सिलेबस बदल गया तो आप मुझे एक बात बताइए, क्या हमारी जो प्रॉब्लम्स हैं आज के टाइम में क्या वो बदल जाएंगी? क्या आपको लगता है कि 3-4 साल में हमारा देश की सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगी? क्या ये प्रॉब्लम्स नहीं रहेंगी? नो, राइट। तो ये प्रॉब्लम्स रहेंगी, तो यूपीएससी कभी भी, मैंने आपको पहले भी कहा, यूपीएससी कभी सिलेबस देख के क्वेश्चन नहीं देता। सिलेबस उसने इसलिए लिख दिया कि एक एग्जाम का रूप देने के लिए, कि हर एग्जाम का कुछ सिलेबस होता है, तो अगर नहीं देंगे तो लोग कहेंगे कैसा एग्जाम है। तो बस उस फॉर्मेलिटी के लिए यूपीएससी ने सिलेबस दिया है। आपको अल्टीमेटली क्या करना है, आप एग्जाम, आप न्यूज़पेपर पढ़िए, आपको इश्यूज समझ में आते हैं, आप जहां जिससे पढ़ते हैं, आप जिससे गाइडेंस लेते हैं, जिस कोचिंग में जाते हैं, या कोई भी आपका मेंटर है वो आपको बताएगा कि अच्छा ये हो रहा है तो ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, तो वो सिलेबस में है नहीं है वो मैटर ही नहीं करता। मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ, बहुत लोग सिलेबस जिन्होंने क्लियर किया है वो सिलेबस देखते ही नहीं, वो सिर्फ तैयारी करते हैं कि ठीक है क्या हो रहा है आसपास, क्या लोग बता रहे हैं मुझे, उस पर डिटेल तैयारी करते हैं। तो सिलेबस पे कभी मत जाइए, ये डायनेमिक सिलेबस है, ये सिलेबस होते हुए भी कुछ भी पूछते हैं और मोस्टली नॉर्मल जो आसपास हो रहा है वही पूछते हैं। तो सिलेबस की चिंता मत कीजिए, प्रॉब्लम्स वही रहनी है, हर प्रॉब्लम के अप्रोच बनाइए कि अच्छा मैं कोई भी प्रॉब्लम आई, मैं एजुकेशन सेक्टर हुआ, हेल्थ सेक्टर हुआ, राइट, एनवायरमेंट हुआ, कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज जो चल रहे हैं आज देश में वो सब हुआ, तो वो सबको ऑब्जर्व, क्या आपका कॉन्स्टिट्यूशन बदल जाएगा अगले 5 साल में? नहीं बदलेगा, राइट। आपका इकोनॉमिक्स बदलेगी? नहीं बदलेगी। एनवायरनमेंट क्या बदल जाएगा? नहीं बदलेगा। तो ये सब वही रहता है, आप तैयारी कीजिए, आपको समझ में आएगा कि अच्छा सिलेबस चेंज भी हुआ तो इसी में से निकलेगा ना, और तो कुछ बनेगा नहीं, तो कुछ एडिशन कुछ डिलीशन होगा, उसमें क्या इश्यूज है, कहीं ना कहीं काम ही आता है पढ़ा हुआ। ओके, तो आई होप मैं आपको आंसर कर पाया कि आपको तैयारी पे फोकस करना चाहिए, सिलेबस पे इतना नहीं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन मैं इसमें से ले लेता हूँ। सर, मेंस इंग्लिश के अलावा अच्छा गुजराती लिटरेचर का लोग पूछ रहे हैं। देखिए, ऑप्शनल जब आप सेलेक्ट करते हैं तो ऑप्शनल 3 तरह के ऑप्शनल है। एक है टेक्निकल प्रोफेशनल काइंड ऑफ जो इंजीनियरिंग के होते हैं, एक आते हैं आपके ह्यूमैनिटीज के, राइट, जैसे प्रोफेशनल में अकाउंट्स भी आता है, और फिर आपका आता है ह्यूमैनिटीज, और तीसरा आता है लिटरेचर। ठीक है, आप जब भी सेलेक्ट करते हैं अपना ऑप्शन, आप ये चीज देखते हैं कि यस, तो आप ये चीज पहले ऑब्जर्व करते हैं कि क्या मेरा जीएस अच्छा है। अगर आपका जीएस अच्छा है तो आप कुछ भी सेलेक्ट कीजिए। ठीक है, तो आपका अगर प्रोफेशनल बैकग्राउंड है, जैसे मैनेजमेंट हुआ, अकाउंट्स हुआ, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड हुआ, और आप उसमें बहुत अच्छे हैं, अगर आप बहुत अच्छे हैं उस सब्जेक्ट में, तो उसको चूज कीजिए। अगर आपको लगता है कि नहीं मेरा प्रोफेशनल बैकग्राउंड इतना अच्छा नहीं है कॉलेज का, तब आप
ह्यूमैनिटीज में आइए। ह्यूमैनिटीज इसलिए हेल्प करता है क्योंकि आपको मेंस में बहुत हेल्प करता है, जीएस में। आप सब्जेक्ट्स देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अच्छा ये सब्जेक्ट्स जीएस से रिलेटेड है। लिटरेचर का फायदा क्या होता है? लिटरेचर का एक बहुत बड़ा ये फायदा है कि जो कॉपी जो आप लिखते हैं वो आप कॉपी भी जो चेक की जाती है वो किसी उसी बैकग्राउंड के इंसान से की जाती है, द्वारा की जाती है, राइट? तो एक अच्छे चांसेस होते हैं कि आप उसमें अपने आप को एक्सप्रेस कर पाए और आप कन्वे कर पाए अपने मैसेज। उसका बहुत बड़ा फायदा होता है। बट नुकसान एक ही है कि लिटरेचर पढ़ने के बाद आपको जीएस में हेल्प नहीं होती। तो अगर आपका जीएस स्ट्रांग है, अगर आपका जनरल स्टडीज में आप अच्छी कमांड कर पाए हैं, आपका आपको अवेयरनेस है और आप आंसर लिख पा रहे हैं, उनके मेंस आंसर प्रैक्टिस कर पा रहे हैं, आप करंट अफेयर्स के पूरे टच में उसको एनालाइज कर पा रहे हैं, आप ह्यूमैनिटीज के जो टॉपिक्स होते हैं सोसाइटी वाले उनको आप खुद से एड्रेस कर पा रहे हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छा है। आप लिटरेचर लीजिए, जिस भी लैंग्वेज का आपको लिटरेचर अच्छा लगता है वो लीजिए, आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, आप बहुत अच्छी रैंक ला सकते हैं। अगर आपको लगता है नहीं मुझे अभी जीएस भी मेरा इतना अच्छा नहीं है, मुझे हेल्प चाहिएगी, तो सोशियोलॉजी जैसे हुआ वो सोसाइटी पार्ट में हेल्प करता है, वो एथिक्स के पेपर में हेल्प करता है, वो पॉलिटी में, वो GS2 में हेल्प करता है, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, राइट? आपका पॉलिटिकल साइंस है वो आपको पॉलिटी में हेल्प करता है। इस तरह से आपको चूज करना पड़ेगा फिर, राइट? अच्छा अब एक क्वेश्चन और ले लेते हैं। हेलो सर, आई एम कंप्लीटिंग इन टू टू कोर्सेज एंड नाउ परसुइंग ग्रेजुएशन बीए ऑनर्स फिलोसफी एंड ऑल्सो डूइंग अ जॉब एज अ टीचर। हाउ कैन आई प्रिपेयर फॉर द एग्जाम? आई हैव मैक्सिमम 2 ईयर्स, सो हाउ कैन आई स्टार्ट प्रिपरेशन फॉर यूपीएससी? ओके, एज आई मेंशन, सी आई ऑल्सो क्लियर दिस एग्जाम वाइल डूइंग जॉब, तो आप कर सकते हैं। आपको टाइम मैनेजमेंट करना पड़ेगा। ओके, इकोनॉमिक ऑप्शन विल डिस्कस अबाउट इट, आई विल टेक द नेक्स्ट क्वेश्चन एज इकोनॉमिक ऑप्शन। पहले मैं इसको डिस्कस कर लेता हूं कि टाइम मैनेजमेंट आपको करना पड़ेगा। सी, आप पहले से थोड़े से डिसएडवांटेज में होंगे बाकी उन सबसे जो कि जॉब छोड़ के या फिर कॉलेज में है या फिर स्कूल में अभी प्रिपेयर कर रहे, तो आपको एक्स्ट्रा एफर्ट डालना पड़ेगा। जैसे मैं सुबह 3 o'clock उठता था और 10 बजे तक पढ़ता था, मैं फिर जॉब के लिए जाता था 10:30, तो 3 to 10 मैं सिर्फ 7 hours पढ़ता था दिन में सुबह सुबह, क्योंकि वो बेस्ट टाइम होता है जब आपके आप ऑब्जर्व कर पाते चीजों को और शांत दिमाग से पढ़ पाते, राइट? दैट्स व्हाई आई चोज दैट टाइम। आपको जो कंफर्टेबल लगता है, अगर आप लेट नाइट पढ़ सकते हैं तब पढ़ लीजिए, तो आप मैं 7 hours का स्ट्रेच रखता था, उतना ही पढ़ता था मैं 3 साल जब तैयारी की, मैं उतना ही पढ़ता था और उसमें आपको सफिशियंट रहता है, राइट? न्यूज़पेपर मत छोड़िएगा, जॉब के साथ हो सकता है। अच्छा अब अगला क्वेश्चन मैं ले लेता हूँ, इकोनॉमिक ऑप्शनल। देखिए इकोनॉमिक्स अच्छा सब्जेक्ट है बट उसमें दिक्कत ये कि बहुत टेक्निकल हो जाता है। आप ये देखिए ना कि जो इकोनॉमिक्स ऑप्शन लेते हैं उसमें बहुत सारे वो होते हैं जो कि मास्टर्स कर रहे हैं, उसमें इकोनॉमिक हो गया, ज्योग्राफी हो गया, हिस्ट्री हो गया, ये सब ऑप्शनल ऐसे हैं जिसमें लोग मास्टर्स कर रहे हैं कॉलेजेस में, और ये थोड़े से डायनामिक भी होते हैं। तो जब आप ये लेते हैं सब्जेक्ट तो आपको ये समझना पड़ेगा आप उनसे कम्पीट कर रहे हैं। इकोनॉमिक्स थोड़ा टेक्निकल हो जाता है कि उसमें माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स दोनों आता है, उस कारण आपको हमेशा ये रहना पड़ेगा कि आप उस तरह से लिख पा रहे हैं जैसा यूनिवर्सिटी का लेक्चरर एक्सपेक्ट करता है, क्योंकि अल्टीमेटली आप जो भी वहां ऑप्शनल चूज करेंगे कोई ना कोई यूनिवर्सिटी का एचओडी ही आपकी कॉपी चेक करेगा। तो क्या आप थोड़ा टेक्निकल लिख पा रहे हैं, इसमें इंपॉर्टेंट है अगर आपको गाइडेंस मिल पा रहा है इकोनॉमिक्स का, अगर आपको कोई गाइडेंस दे पा रहा है, आपके आंसर चेक कर पा रहा है कि यस योर आंसर मेक सेंस फॉर अ यूनिवर्सिटी लेक्चरर, तो आप जरूर चूज कीजिए। अगर आपका बैकग्राउंड है ग्रेजुएशन का इकोनॉमिक्स तो जरूर चूज कीजिए, बिकॉज आपको आइडिया लग जाता है ग्रेजुएशन में कि आपका एग्जामिनर कॉलेज का क्या एक्सपेक्ट कर रहा है, तो आप जरूर चूज कीजिए। अगर नहीं तो फिर मत उतरिएगा इसमें जस्ट रैंडमली, क्योंकि बहुत थोड़ा टेक्निकल हो जाता है ये, ठीक है? अब अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, बिकॉज न्यूज आई वुड रिकमेंड कि थोड़ा स्लो लिखिए ताकि हम सारे क्वेश्चन ले सकें, ठीक है? इकोनॉमिक्स वर्सेस एंथ्रोपोलॉजी वर्सेस सोशियोलॉजी कौन सा अच्छा है? देखिए पहली, इफ यू हैव अ बैकग्राउंड ऑफ इकोनॉमिक्स गो फॉर इकोनॉमिक्स, अदरवाइज एंथ्रो और सोशियो आर द हाइएस्ट स्कोरिंग सब्जेक्ट। अगर आप मेरिट लिस्ट देखेंगे हर साल की, फॉर एग्जाम्पल आप 2018 का देखेंगे तो जो टॉपर था उसके पास एंथ्रो था और सेकेंड रैंकर अनु कुमारी उसका सोशियोलॉजी था, और दोनों में सिर्फ कितना 5 मार्क्स का या 7 मार्क्स का डिफरेंस था। तो ये सब्जेक्ट इसलिए स्कोरिंग हो जाते हैं क्योंकि ये
इनमें गाइडेंस बहुत अच्छे से मिलता है आपको, बहुत इजीली गाइडेंस मिल जाता है, और इनके सिलेबस बहुत स्टैटिक है, ज्यादा चेंजेस नहीं आते, राइट? और ये आपको जीएस में बहुत हेल्प करते हैं, ऐसे राइटिंग में बहुत हेल्प करते हैं। एंड सोशियोलॉजी हैज एन अपर हैंड एन एंथ्रोपोलॉजी, क्योंकि एंथ्रोपोलॉजी पुरानी सोसाइटीज पढ़ता है, सोशियोलॉजी मॉडर्न सोसाइटीज पढ़ता है। तो जो ऐसे में प्रॉब्लम्स आती हैं लाइक वुमेन एम्पावरमेंट जो कि फिक्स है क्वेश्चन यूपीएससी का, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो कि फिक्स है, वो सब आप सोशियोलॉजी से बहुत अच्छे से हैंडल कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने सोशियोलॉजी चेक चूज किया था और मुझे बहुत हेल्प हुई उससे। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है, न्यूज़पेपर से नोट्स बनाने में दिक्कत होती है, एक सेकेंड, न्यूज़पेपर नोट्स में दिक्कत होती है, हाउ टू मेक। ओके, ये प्रॉब्लम मुझे भी बहुत आई थी, ये बहुत जेन्युइन प्रॉब्लम है, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा सब इसका आंसर सुन लें। क्या होता है कि जब न्यूज़पेपर आप पढ़ते हैं, तो जब शुरू में पढ़ते हैं तो आपको हर टॉपिक इंपॉर्टेंट लगता है, आपको लगता है ये भी इंपॉर्टेंट है वो भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप नया पढ़ रहे हैं सब कुछ, आप ये नहीं देख पाते उसके थ्रू कि अच्छा ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, वो धीरे धीरे डेवलप होता है, राइट? तो मेरा ये रिकमेंडेशन होगा कि शुरू में कभी भी नोट्स ना बनाए, शुरू में, राइट? क्योंकि क्या होता है कि कुछ भी आजू बाजू आपके होता है उसमें बहुत सारे आर्टिकल्स आएंगे, पीपल विल बी राइटिंग मल्टीपल आर्टिकल्स थ्रू आउट नेक्स्ट 10 to 15 days, तो यू विल कीप गेटिंग न्यू व्यू पॉइंट्स, तब उनको पढ़िए, ठीक है? अभी मत नोट्स बनाइए। आप जब भी कोई न्यूज़पेपर का आर्टिकल पढ़ते हैं, राइट, तो आप क्या कीजिए, उसको पढ़ने के बाद, जब पढ़ते टाइम उसको अंडरलाइन कीजिए पेन से, और फिर आंखें बंद करके उसको इमेजिन कीजिए कि इसमें हुआ क्या, कैसे राइटर ने स्टार्ट किया, कैसे उसने प्रॉब्लम को समझाया और कैसे वो सॉल्यूशन तक लेके गया, राइट? जब आप ये चीजें एड्रेस कर समझना शुरू कर दे, एक फ्लो बनना शुरू हो जाएगा, मेंटल फ्लो, उसके बाद आप डिसाइड कीजिएगा नोट्स बनाने का। और मैं उसमें भी इसलिए रेकमेंड नहीं करूंगा कि अब कोचिंग जैसे आपने कोई ज्वाइन किया है, नहीं तो आपको कहीं से भी मिल जाता है, आजकल अच्छे एनालिसिस आपको मिल जाते हैं रेडीमेड, राइट? उसको आप यूज कीजिए जब आप रिवाइज करने जाएंगे अपना, जब एग्जाम से पहले जब आप रिवाइज करेंगे तब आप उनको यूज कर लीजिएगा, रादर देन वेस्टिंग टाइम। नोट्स बनाने में बहुत टाइम वेस्ट होता है, आप उसको हर चीज को नोट डाउन करते हैं, न्यूज़पेपर की कटिंग रखते हैं, उसमें बहुत टाइम वेस्ट होता है। इसकी बजाय आप पढ़िए पहले, उसको इमेजिन कीजिए, बहुत टाइम बिताइए। मैं न्यूज़पेपर में 2-2.5 घंटे बिताता था रोज, टिल माय थर्ड अटेम्प्ट आई स्पेंट अराउंड 2 and 2.5 hours एवरी डे ऑन न्यूज़पेपर। सो प्लीज स्पेंड एम्पल टाइम ऑन न्यूज़पेपर, उसको इमेजिन कीजिए, और फिर कहीं से आपको रेडीमेड नोट्स मिल जाते हैं, किसी भी कोचिंग से मिल जाएंगे आपको, अच्छे एनालिटिकल नोट्स मिल जाते हैं उसी टॉपिक पे, दैट कवर्स ऑल द डायमेंशंस, तो आप उससे फिर रिवाइज कीजिए, ठीक है? तो आप नोट्स बनाने का मेरे हिसाब से अब वो समय गया, पहले जब हैंड मेकिंग नोट्स होते थे तब जरूरत पड़ती थी, अब तो डिजिटल नोट्स आपको मिल जाते हैं, तो प्लीज डोंट वेस्ट टाइम इन मेकिंग नोट्स, ठीक है? अच्छा, एक क्वेश्चन है मेंस आंसर राइटिंग के लिए, मेंस आंसर राइटिंग के लिए लैंग्वेज कैसे चॉइस करें। देखिए प्रॉब्लम क्या आती है, एक गाइडेंस की बात होती है कि आपको जो गाइडेंस मिलता है, एग्जाम्पल पढ़ाने वाला, या फिर आप जो न्यूज़पेपर रेफर करते हैं, क्वालिटी न्यूज़पेपर जो कि यूपीएससी स्टैंडर्ड के आर्टिकल्स लिखते हैं, वो सब मोस्टली इंग्लिश में है या हिंदी में है। अगर आपको गुजराती या आपके जो भी लोकल लैंग्वेज है, इफ यू गेट अ न्यूज़पेपर, अ क्वालिटी न्यूज़पेपर, क्वालिटी आर्टिकल राइटिंग इन दैट, अगर आपको मिलता है तो गो फॉर इट। क्योंकि क्या होगा, अल्टीमेटली आप तभी एक्सप्रेस कर पाएंगे जब आप उसको पढ़े हैं उस लैंग्वेज में, व्हेन यू हैव रेड इट इन दैट लैंग्वेज यू कैन एक्सप्रेस इन दैट लैंग्वेज, राइट? सो इफ यू थिंक कि यू हैव अ गुड मटेरियल इन योर लोकल लैंग्वेज, गो फॉर इट। अदरवाइज हिंदी और इंग्लिश इज अ गुड ऑप्शन, डोंट बी अफ्रेड ऑफ इंग्लिश। आई गेव माई एग्जाम इन इंग्लिश, राइट? आई वॉज फ्रॉम अ हिंदी मीडियम बैकग्राउंड टिल माई 12th। सो ग्रेजुअली इफ यू वर्क हार्ड, यू हैव परसिवरेंस, यू हैव कमिटमेंट, यू विल ओवरकम इट। आप उसको कर लेंगे, आप आंसर राइटिंग करना शुरू कीजिए, आप लिख पाएंगे। हमारा अब ऐसा ग्रेजुएशन सिस्टम है कि वी कम अक्रॉस इंग्लिश, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है ज्यादातर। बट फिर भी अगर आपको गाइडेंस मिल रहा है, न्यूज़पेपर मिल रहा है और कंटेंट मिल रहा है लोकल लैंग्वेज में, देन नथिंग बेटर देन दैट, आप उसको चूज कर लीजिए, ठीक है? एक कोई बहुत बार ये क्वेश्चन आ रहा है कि आई फियर ऑफ यूपीएससी, हाउ टू ओवरकम। देखिए ये
फियर होता है हमेशा अननोन का, ये बात मेरी मार्क कर लीजिए कि फियर हमेशा अननोन का होता है। जब नोन हो जाता है कोई, उसका फियर नहीं होता है, उसको आप टैकल करने की टैक्टिक्स निकाल लेते हैं। देखिए ह्यूमन माइंड की ये बहुत बड़ी कैपेसिटी है, हिडन कैपेसिटी है, जो हम कभी सोचते नहीं है इसके बारे में। कोई प्रॉब्लम सामने आती है और वो समझ लो ना, तो उसका डर निकल जाता है। कैसे कोरोना पहले इतना डरे हुए थे लोग जब केसेस ही नहीं थे, अब केसेस भी आ रहे हैं फिर भी लोग इतने डरे हुए नहीं है, क्योंकि हम जान चुके हैं उसको बहुत हद तक। हालांकि अभी भी हम पूरा नहीं जान पाए, जैसे जैसे उनको जान रहे हैं हमारा डर निकल रहा है। यूपीएससी भी वैसा ही है, जब तक डर रहेगा तब तक आप उसको जानेंगे नहीं, तब तक डर रहेगा। जब तक आप उसके वेपन्स रेडी नहीं करेंगे उस वॉर के लिए, आपको डर रहेगा। जैसे ही आपको एक गाइडेंस मिल जाता है, जैसे ही आपको एक कॉन्फिडेंस मिल जाता है, जैसे ही आप उसको थोड़ा सा बेबी स्टेप्स ले लेके, आप महीना भर इस एग्जाम को एक बार शुरू का थोड़ा सा पेशेंस रख के झेल लेते हैं, शुरू के 1-1.5 महीने प्रिपरेशन, फिर आपको उसका चस्का लग जाता है। तो आपको अच्छा लगने लगता है कि आपके पापा जो बात कर रहे हैं आपस में, आपके पापा के फ्रेंड्स क्या बात कर रहे हैं, न्यूज में क्या चल रहा है, आपको समझ में आने लगता है। आपको इतना फिर उसमें शॉक डेवलप होता है, अच्छा ये इसके पीछे ये लॉजिक था, मैं तो पढ़ाऊँ कहीं, फिर आप ज्ञान देते हैं वहां पे अपना, फिर आपको अच्छा फीडबैक मिलता है कि ये नॉलेजेबल पर्सन है, तो आपकी फिर एक मोटिवेशन मिलता है और आप फिर आगे बढ़ने लगते हैं उसमें, और फिर आप पूरे पैशन के साथ उसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, फिर कहीं डर नहीं लगता। माइंड माई वर्ड्स, मेरे फर्स्ट अटेम्प्ट में मुझे भी थोड़ा डर था, फर्स्ट अटेम्प्ट के शुरू के महीनों में मैंने जब प्रीलिम्स क्लियर किया, मुझे इतना कॉन्फिडेंस आ गया कि अब तो मैं क्रैक कर लूंगा। और उसी पैशन के कारण जब फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं हुआ, सेकेंड में मेंस क्लियर हुआ, इंटरव्यू नहीं हुआ, तब भी मैंने होप नहीं हारी। क्यों? मुझे पता था कि यार यही तो प्रॉब्लम है, अब ये निकाल लूंगा, क्या दिक्कत है, अब डर नहीं है, क्या पूछ लेंगे वो, ऐसा क्या है जो मुझे नहीं पता, या ऐसा क्या है जो बाकियों को पता है और मुझे नहीं पता। क्योंकि अल्टीमेटली इट्स ऑल अबाउट रिलेटिव कॉम्पिटिशन, इट्स नॉट अबाउट नोइंग एवरीथिंग, इट्स बींग अबाउट बेटर देन योर पियर्स। अपने बाजू वाले से आप अच्छा कर सकते नहीं कर सकते, राइट? अब बाजू वाले सब डर रहे हैं और आप भी डरेंगे तो आप कैसे करेंगे? और मैं बता रहा हूं आपको, बहुत इजी है। 5,000 लोगों में कंपटीशन होता है, 1,000 सीट्स है। आप 5 में से, तो एक अपने ग्रुप में आप देखिए 5 लोग हैं, क्या आप उनमें से एक अच्छे हो सकते हैं? तो आप इस एग्जाम में भी अच्छे हो सकते हैं, ठीक है? तो डर निकालिए, जिसने डर पे जीत पा ली वो एग्जाम को इजीली निकाल पाएगा, मार्क माई वर्ड्स, ठीक है? अब एक क्वेश्चन ले लेते हैं कि आई एम अ डेल्टा सर्जन, हाउ कैन आई स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच। देखिए इसमें बैकग्राउंड मैटर नहीं करता, ये बहुत गलत फहमी होती है लोगों को कि मेरा बैकग्राउंड अच्छा नहीं है, मेरे 12th में कम मार्क्स है, मेरे 10th में कम मार्क्स है, या मेरा बैकग्राउंड साइंटिफिक साइंस का नहीं है, मेरा बैकग्राउंड साइंस में भी मेडिकल स्पेसिफिक है, तो मैं कैसे करूं। इसमें कुछ मैटर नहीं करता। कारण यह है कि यूपीएससी ने इतना यूनिफॉर्म पैटर्न बनाया है मेंस का, इसीलिए सीसेट को भी उन्होंने क्वालिफाइंग कर दिया, क्योंकि सीसेट एक था जो कि एक डिफरेंस ला रहा था, एक इनइक्वालिटी क्रिएट कर रहा था, राइट? उस इनइक्वालिटी को हटा, क्योंकि आपको लग रहा होगा आप शहर में बैठे हैं, मोर देन 60% ऑफ एस्पिरेंट्स आर फ्रॉम विलेजेस, तो यूपीएससी को उनको भी ध्यान रखना होता है। तो यूपीएससी क्या करता है, एक डिस्क्रिमिनेशन हटाने के लिए एक यूनिफॉर्म पैटर्न बनाता है, जिसमें हर कोई जो भी सिंसियर है, जो कि प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है। देखिए प्रॉब्लम सॉल्विंग का किसी बैकग्राउंड से कोई रिलेशन नहीं है, तो सबके लिए जर्नी एक ही होती है, ठीक है? आपको स्क्रैच से ही सबको स्क्रैच से शुरू करना है, क्योंकि हम सब, हमारा इंडियन एजुकेशन सिस्टम इतना फॉल्टी है कि जब आप जॉब तक आ जाते हैं, जब आप ग्रेजुएशन कर लेते हैं, आपको पता ही नहीं पड़ता कि प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करनी है। अप्रोच वह रहती है स्कूल में, रटो एग्जाम में जाके वॉमिट कराओ, ग्रेजुएशन में रटो एग्जाम में जाके वॉमिट कराओ, रीजनिंग नहीं डेवलप होने देते, हर टीचर डांटता है कि ये क्यों पूछ रहे हो, ये तो क्योंकि वही टीचर कॉपी चेक कर रहा है, तो वो हैबिट डेवलप नहीं होने देते। इसीलिए 8 लाख में से 1,000 लोग क्लियर करते हैं, जो कि सच में ये नेचर डेवलप कर लेते हैं, और इस नेचर को डेवलप करने में मैक्सिमम 5 से 6 महीने लगते हैं। जो ये चीज को जल्दी समझ जाते हैं वो जल्दी क्लियर कर लेते हैं, जिनको टाइम लगता है उनको 1 साल एक्स्ट्रा लग जाता है, ठीक है? तो जिस दिन आपने ये डेवलप कर लिया, स्क्रैच से शुरू कीजिए, आप देखिए कि क्या है मेन मेन थ्योरी के 5 पिलर्स, उनको पढ़िए, आप मॉक सॉल्व करना कीजिए, और आप एक स्टडी ग्रुप बना लीजिए। स्टडी ग्रुप बन गया तो ठीक है, कोई गाइडेंस मिल गया तो ठीक है, या फिर आप एक्स्ट्रा टाइम दे पा रहे हैं उस चीज के लिए तो ठीक है। इन तीनों में से जो भी है, हर किसी लिए जर्नी सेम है, हर कोई इसमें फॉल डाउन देखेगा। मैं लिख के दे रहा हूं आपको, आपको हमेशा कहीं ना कहीं एक फॉल डाउन आता है। क्यों आता है? क्योंकि ये गेम समझ जाओ, वो गेम समझ नहीं। आप कभी भी जब पहली बार क्रिकेट खेलने गए थे, क्या आपने पहले दिन पहली बॉल में सिक्सर मारा था? नहीं मारा था। बट जो जल्दी इसको समझ जाता है वो जल्दी खेलना शुरू हो जाता है,
जो थोड़ा टाइम लेता है उसको एक अटेम्प्ट एक्स्ट्रा लग जाता है, तो गाइडेंस अच्छा है तो आप इजीली कर सकते हैं, ठीक है। तो हर एक के लिए एक समय, भले डेंटल सर्जन है भले कोई भी, आप कर सकते हैं उसको, ठीक है। अभी क्वेश्चन ले लेते हैं। सर माय फ्रेंड हैड सेड दैट एथिक्स पेपर, जस्ट अ सेकेंड, दैट एथिक्स एथिक्स पेपर कुड बी रिमूव बाय द गवर्नमेंट, इज दैट ट्रू? नहीं, एथिक्स पेपर रिमूव इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि सिविल सर्विसेज की कोर एक नींव जो है वो एथिक्स ही है। आपका इंटरव्यू जो होता है उसमें भी एथिक्स आपको, आपका जज किया जाता है कि आर यू एन एथिकल पर्सन, बिकॉज जो सिविल सर्विसेज का नेचर है उसका फाउंडेशन ही एथिक्स है। कारण यह है, जब आप इस पोस्ट पे जाते हैं, आप जब एक डिस्ट्रिक्ट हैंडल करते हैं, जब आप पूरी पुलिस हैंडल करते हैं, जब आप पूरा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हैंडल करते हैं, तो आप ऐसे लोगों से डील करते हैं जो कि पावर्ड है, जो कि मनीड क्लास है, जिनके पास पैसा है, जिनके पास पावर है, ठीक है। वहां क्या आप में बैकबोन है? कैन यू स्टैंड अप टू देम? क्या आप लोगों के लिए काम कर सकते हैं? जिनके पास वॉइस नहीं है, क्या आप उनको वॉइस दे सकते हैं? क्या आप उनके अपलिफ्टमेंट, उनके बेटरमेंट के लिए काम कर सकते हैं? इसके लिए एक जो बोलते हैं रीढ़ की हड्डी चाहिए, उसको चेक करते हो एथिक्स। क्या आपको जब लालच दिया जाएगा क्या आप उसको काउंटर कर पाएंगे? क्या आप करप्शन को हैंडल कर पाएंगे? क्या आप करप्शन को सॉल्व कर पाएंगे? क्या आप अपने स्टाफ को मैनेज कर पाएंगे कि करप्शन मत करो? तो ये फंडामेंटल्स हैं, ये एथिक्स को हटा नहीं सकते। पेपर अगर हट भी जाए तो आपको ऐसे में एथिक्स चाहिएगा, ऐसे राइटिंग में आपको GS2 में एथिक्स चाहिएगा। आपको अपना जो आप इंटरव्यू देने जाएंगे, जो कि बहुत हाई मार्क्स का होता है, 275 मार्क्स का होता है, उसमें आपको एथिक्स चाहिएगा। तो आपको तो तैयारी करनी है, भले पेपर हो चाहे ना हो। ओके, अब एक क्वेश्चन ले लेते हैं। जस्ट सेकेंड, प्लीज स्टॉप राइटिंग सो दैट आई कैन गो टू क्वेश्चंस लिस्टेड अबव। सर ऐसे राइटिंग की प्रैक्टिस करते हैं तो हाउ चेक इट्स राइट और नॉट, व्हाट आई चेंज इन दिस बिकॉज नो गाइडेंस? हाँ देखिए, ऐसे राइटिंग एक बहुत इजीली स्कोरिंग पार्ट है। ऐसे राइटिंग में एक एक साइंस है कि आपको कैसे अप्रोच करना है ऐसे को, राइट? ऐसे में इतना सा होता है कि आपको जो टॉपिक दिया गया है, आपको ये समझना है कि यूपीएससी ने पूछा है तो कुछ तो बड़ी बात है इसमें, कुछ तो हिडन मीनिंग है, क्योंकि कुछ तो आजू बाजू हुआ है, मेरे करंट अफेयर्स पिछले 1-1.5 साल में कुछ ऐसा इवेंट हुआ है जिसके लिए यूपीएससी ये पूछ रहा है। तो आप उसको रिकॉल कीजिए, आपने रफ वर्क कीजिए, आप उस इंसिडेंट को रिकॉल करके पहले आप उसको कॉन्टेक्स्ट सेट कीजिए। अच्छा, ये इस कारण पूछा यूपीएससी ने, तो वो कॉन्टेक्स्ट वहां लिखिए, तो एग्जामिनर को पता पड़ जाएगा कि हाँ इसको ये पता है कि मैंने क्यों पूछा इससे। फिर एक पैटर्न होता है, वो आपको कोचिंग में, अगर आप कोचिंग कर रहे हैं तो सिखाया जाएगा, अगर आप खुद से डेवलप कर रहे हैं तो मैं बताता हूँ उसमें, इसमें व्हाट व्हाई व्हेन हाउ का एक फॉर्मेट होता है जिसको आप आंसर करना शुरू करते हैं, ठीक है। उसमें आप आंसर कीजिए, बट अल्टीमेटली प्रॉब्लम ये आती है कि आप जब तक अपना ऐसे रिव्यू नहीं करवाएंगे किसी से, आपको कभी भी ऑनेस्टली पता नहीं पड़ेगा कि आप अच्छा कर रहे हैं कि बुरा कर रहे हैं। ऐसे का ये इशू है। GS 1 2 3 4 में क्या है, थोड़ा ऑब्जेक्ट, थोड़ा फैक्चुअल टाइप होता है, ऐसे थोड़ा सा एक्सप्रेसिव होता है ज्यादा, राइट? तो इसमें आप क्या कर सकते हैं ऐसे के लिए, आप किसी, भले ही आप किसी कोचिंग में जा रहे हैं वो आपको पढ़ा रहे, ठीक है, नहीं तो आपका कोई स्टडी ग्रुप है, नहीं तो कोई एक नॉलेजेबल पर्सन है जिसको आप समझते हैं इसको नॉलेज है, उससे आप रिव्यू कराइए अपने ऐसे। वो तो जब आपके ऐसे रिव्यू करेंगे तो आपको एक ऑनेस्ट फीडबैक मिलता है कि नो आई एम नॉट एबल टू एक्सप्रेस माई सेल्फ, मैं अपने आपको एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा हूं। अल्टीमेटली इट्स ऑल अबाउट एक्सप्रेशन। एग्जामिनर को नहीं पता कि आपने कितनी अच्छी तैयारी की है, वहां आप कितना एक्सप्रेस कर सकते हैं उतना ही आपका मार्क्स मिलेंगे। तो ऐसे को आप रिव्यू करवाइए, अगर गाइडेंस है बहुत अच्छा है, नहीं है तो उस आदमी को सर्च कीजिए जिसको पास नॉलेज है, उससे आप रिव्यू करवाइए अपने से, ठीक है? ठीक है, अब फोकस एंड कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करें? ओके, देखिए फोकस और कंसंट्रेशन ये क्यों नहीं आ पाता है? फोकस कंसंट्रेशन इसलिए नहीं आ पाता जब आप उस चीज को पसंद नहीं करते हैं, जब आपको वो चीज लगता है कि यार मैं जबरदस्ती कर रहा हूं, राइट? आपके पास कोई मोटिवेशन नहीं है, आपके पास कोई कॉज नहीं है उसके लिए फाइट करने के लिए, राइट? आप सिंपल सा एग्जांपल लीजिए कि आपको रोज लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम, आपका कोई फ्रेंड आपके पास आया कि यार ये मुझे प्रॉब्लम है, तो आपसे कुछ सोल्यूशन मांगता है, आप नॉर्मली उस पर ध्यान नहीं देते, तो आपको प्रॉब्लम आती है, आप उसके लिए गूगल करते हैं, आप पूछते हैं इधर उधर, आपका इंटरेस्ट जग जाता है अचानक से। तो जब जिस दिन आपके अंदर ये जोश आ गया कि ये एग्जाम मुझे पैशनेट करता है,
देखिए आप रीजन ढूंढिए पहले, आप एग्जाम क्यों देना चाह रहे हैं। जैसे आप, कोई आदमी सोशल प्रेस्टीज के लिए देता है, इसमें कुछ बुरा नहीं है, सोशल प्रेस्टीज सबको चाहिए होती है, हर इंसान के, हर कोई चाहता है कि मैं अपने पेरेंट्स को प्राउड फील कराऊं, राइट। तो एक सोशल प्रेस्टीज है, नो डाउट इस जॉब के साथ हाईएस्ट सोशल प्रेस्टीज एसोसिएटेड है। मैं आपको बता रहा हूं, मैं प्राइवेट सेक्टर में था, मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर था, मेरा पैकेज 25 लाख रुपीज था, बट कोई इज्जत नहीं थी। इज्जत इन द सेंस कि एक इकोनॉमिक डोमेन में इज्जत थी कि हाँ लड़का अच्छा कमा रहा है, बट एक सोशल प्रेस्टीज जो आप समझ सकते हैं वो इस जॉब में नहीं था। जब मैंने यूपीएससी क्लियर किया, मैं आपको बता देता हूं, इतना आपको प्रेस्टीज मिलता है, आपके फैमिली आपके पेरेंट्स इतना प्राउड फील करते हैं कि आप अब देश के लिए कुछ कर पा रहे हैं, सोसाइटी में हमारे लिए कुछ नाम कर पा रहे हैं, तो वो एक अलग फील होता है। अगर आपको वो मोटिवेट कर सकता है, अगर आपका वो मोटिवेशन है, तो अब आपको अपने आप इसमें फोकस आएगा, कंसंट्रेशन आएगा, आप सब्जेक्ट्स को लाइक करना शुरू करें। देखिए लाइकिंग डेवलप कीजिए, अब यही है यूपीएससी का सिलेबस, क्या करें, है ना। तो जब तक आप लाइकिंग डेवलप नहीं करेंगे, आपका फोकस कंसंट्रेशन नहीं आएगा। जिस दिन आपके ईगो पे लगती, देखो कई बार क्या होता है, कई लोग क्या करते हैं कि पढ़ते हैं सीरियसली नहीं लेते, वो जब पहला प्रीलिम्स देते हैं और उसमें जब चोट लगती है कि क्लियर नहीं होता, तो उनके ईगो पे लगती है। ईगो पे लगने के बाद अपने आप फोकस आता है, अपने आप कंसंट्रेशन आता है, अपने आप पैशन आता है कि ऐसा कौन सा एग्जाम है जो मैं नहीं निकाल सकता, कि जब बहुत लोग निकाल रहे हैं तो मैं क्यों नहीं निकाल सकता। तो ये जब ये आएगा तब आपका फोकस कंसंट्रेशन आएगा। तो या तो आप कोई मोटिवेशन ढूंढिए कि आप क्यों करना चाहते हैं, कि आपको इसमें बहुतों का होता है कि वो देश के डेवलपमेंट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, वो अपना जिले को हैंडल करना चाहते हैं, उनको पुलिस पैशनेट करती है, पुलिस की वर्दी पैशनेट करती है, कोई इनकम टैक्स में जाना चाहता है, कोई कस्टम्स में जाना चाहता है, ठीक है, तो कोई जीएसटी देखना चाहता, तो कोई रेलवे में जाना, बहुतों का होता है, जैसे कि मेरे फ्रेंड्स हैं बिहार से, उनको रेलवे में जाना है, तो कुछ का ये, तो ये जॉब का प्रोफाइल हो गया, या आपका सोशल प्रेस्टीज हो गया, या ईगो पे लगने वाली बात, कुछ भी इनमें से आप चूज कीजिए अपना पैशन, और फिर आपको मोटिवेशन मिलेगा, एंड देन दैट कीप्स यू गोइंग, दैट गिव्स यू स्ट्रेंथ, दैट मोटिवेशन गिव्स यू स्ट्रेंथ, और तब आप क्लियर कर सकते हैं इसको। तो हिम्मत रखिए, इसमें हो जाता है। ओके, फिर एक क्वेश्चन मैं ले लेता हूं, डिस्ट्रैक्शन कैसे हैंडल करें। देखिए डिस्ट्रैक्शन का इजी है, डिस्ट्रैक्शन क्यों आता है, क्योंकि माइंड की कैपेसिटी होती है। शुरू में आप कभी भी 1 घंटे से ज्यादा फोकस नहीं कर पाएंगे शुरू में, क्योंकि आपको उसमें चाव डेवलप नहीं हुआ। तो यूपीएससी आपको 5-6 सब्जेक्ट दे रहा है, तो आप आधा घंटा 1 घंटा एक सब्जेक्ट पढ़िए, 10-15 मिनट का ब्रेक लीजिए, फिर दूसरा सब्जेक्ट उठाइए, और जैसे ही दिमाग में कुछ और आना लगता है, कुछ भी आने लगता है आपके इधर उधर की बातें, तो सबसे इजी तरीका जो मैं करता था कि मैं नोट डाउन करता था। देखो दिमाग का क्या इशू है, उसके दिमाग आपके दिमाग कुछ भी आएगा ना, आप उसके पीछे जाने लगेंगे कि यार इसमें क्या हुआ था, क्यों हुआ था। आप क्या कीजिए, उसको पेन पेपर पे नोट डाउन करिए कि मेरे दिमाग में अभी ये चल रहा है। जैसे वो आपके दिमाग से पेपर पे आ गया, वो सॉल्व हो जाता है, उस टाइम के लिए दिमाग में शांति आ जाती है। आप खुद को बोलिए ये चीजें मेरे दिमाग में चल रही है, इनको मैं 2 घंटे बाद एड्रेस करूंगा या करूंगी, राइट, आई विल एड्रेस देम आफ्टर 2-3 आवर्स, बिकॉज फर्स्ट आई नीड टू फोकस ऑन माई स्टडीज, देन इन द व्हेन आई विल बी बोर्ड, जब मेरे को टाइम पास करना होगा, आई विल गो फॉर दिस। तो वेन एवर एनीथिंग दैट डिस्ट्रैक्ट यू कम्स टू योर माइंड रिलेटेड टू योर फैमिली, योर जॉब, योर एजुकेशन, योर स्कूल, योर कॉलेज, नोट डाउन देम ऑन पेपर, सो इट्स दिस गार्बेज इज आउट ऑफ योर माइंड, दैट फॉर दैट टाइम 2-3 आवर्स यू स्टडी, 2-3 घंटा पढ़िए, उसके बाद आप उस चीज को अच्छे से टाइम दीजिए, क्योंकि तो दिमाग की आदत है, आप किसी चीज को सप्रेस करेंगे तो वो और आएगा, ये नेचर ह्यूमन हैबिट है। आप किसी भी चीज को सप्रेस करेंगे वो तो तीन वो 3 टाइम्स होके आता है, राइट। उससे अच्छा है आप उसको एक्सप्रेस कीजिए पेपर पे, तुरंत लिखिए पेपर पे, और पेपर को साइड में कर दीजिए, कॉपी के नीचे दबा दीजिए कि आई विल कम टू यू, डोंट वरी, आई विल कम टू यू आफ्टर 2-3 आवर्स, आई विल गिव यू 10 मिनट्स फॉर श्योर, ठीक है, फिर आप उसको एड्रेस कीजिए। इस तरह से आप एक कंसिस्टेंट स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। अब एक क्वेश्चन ले लेते हैं, सर मेरा बैकग्राउंड ह्यूमैनिटीज का है, तो मैं ऑप्शन में अकाउंट्स रख सकती हूँ, 12th मैंने कॉमर्स से किया है, लेकिन कॉलेज ने मुझे बीए करना है। ह्यूमैनिटीज का है तो ऑप्शन में अकाउंट्स रख सकती हूँ, 12th तुमने कॉमर्स से किया है, कॉलेज ने मुझे बीए करना है। देखिए इसमें कोई हार्म नहीं है, राइट, देयर इज नो हार्म इन चूजिंग कॉमर्स, बट इसमें यही है कि ग्रेजुएशन लेवल का कॉमर्स चाहिए आपको। अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं कॉमर्स में, तब आप इसको चूज कीजिए, ठीक
ठीक है, अगर आप ह्यूमैनिटीज का कोई सब्जेक्ट लेना ग्रेजुएट, क्योंकि देखिए अल्टीमेटली यूपीएससी जो पूछता है वो बैचलर्स लेवल ग्रेजुएशन से पूछता है, एनी ऑप्शनल, ठीक है। तो ट्वेल्थ की बजाय आप, अगर आप उसमें बहुत कंफर्टेबल है, ट्वेल्थ के आपके बेसिक्स क्लियर हैं एंड यू थिंक कि एट द टाइम ऑफ प्रिपरेशन ऑफ ऑप्शनल आप उसको कर सकते हैं, तो आप उसको कीजिए, तो आप उसको चूज कीजिए। देखिए अगर आपने ट्वेल्थ कर रखा है उसमें तो आपको थोड़ा नॉलेज है, आप ऐसा कीजिए पिछले 10 साल के यूपीएससी के ऑप्शनल पेपर के क्वेश्चंस उठाइए। एनीवन, आप में से जो कोई भी ऑप्शनल के बारे में अभी सोच रहा है तो पिछले 10 साल के क्वेश्चन उठाइए। अगर आपका थोड़ा भी बैकग्राउंड है तो आपको आइडिया लग जाएगा, यस आई कैन एड्रेस इट। अगर आप उसको एड्रेस कर सकते हैं तो यू कैन चूज इट, नो प्रॉब्लम। अगर आपको लगता है नहीं मुझे समझ ही नहीं आ रहा है, या फिर मैं लिखूंगी तो या लिखूंगा तो समझा नहीं पाऊंगा एग्जामिनर को, तो फिर वेट कीजिए अपने ग्रेजुएशन का, फिर डिसाइड कीजिए ऑप्शनल क्या लेना। तब तक आप जीएस पे फोकस कीजिए, आप बाकी सब ऐसा फिनिश कीजिए कि आपको सिर्फ ऑप्शनल ही बचेगा ग्रेजुएशन के बाद, राइट? ठीक है। सर 2 इयर्स इज इनफ फॉर यूपीएससी एग्जाम, इज इट पॉसिबल, और कितने आवर्स पढ़ना पड़ेगा, विच बुक्स आई हैव टू रेफर। देखिए इसमें कोई स्टैंडर्ड बेंचमार्क नहीं है कि आपने इतने साल पढ़ा और आपका हो जाएगा। कारण क्या है मैं आपको बताता हूं। देखिए आपका इंटेलेक्ट, आपका ब्रेन डेवलप होना होता है, ये पूरी प्रोसेस है। इस प्रोसेस में आपका ब्रेन डेवलप होता है, आप प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप करते हैं। जो इंसान पहले से ही स्किल में थोड़ा सा इंटरेस्टेड है, जिसका एप्टीट्यूड है इसकी तरफ, जिसका इंटरेस्ट है प्रॉब्लम सॉल्विंग में, वो जल्दी कैचअप करता है, ठीक है, और थ्योरी को रिलेट कर पाता है जो न्यूज़पेपर में आ रहा है, जो करंट अफेयर्स है, तो उसका पहले साल में भी होता है, राइट? मैं आपको बताता हूँ एग्जाम्पल। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि टीना डाबी ने फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर किया, बट उसका एक बैकग्राउंड था, उसके घर में सिविल सर्वेंट्स है, उसका शुरू से घर में न्यूज़पेपर का बैकग्राउंड था कि हाँ वो डिस्कस करते थे घर में क्या हो रहा है अराउंड, ठीक है, वो हिंदू और न्यूज़पेपर अगर इंडियन एक्सप्रेस कंफर्टेबल थी, ठीक है, तो शी पिक्ड इट अप अर्ली। उसने अपना ग्रेजुएशन भी उसी सब्जेक्ट में किया, तो उसने शी पिक्ड ऑल द थिंग्स वेरी अर्ली। तो आपको जो दिखता है वो टिप ऑफ द आइसबर्ग दिखता है कि अच्छा इसने पहली बार में निकाल लिया, उसका एफर्ट था। जो आप अभी बहुत इजीली प्लेस्ड हैं उस प्लेस में कि आप भी अभी उसी स्टेजेस में हैं, तो आप अगर अभी से एफर्ट डालेंगे, अभी से आप चीजों को ऑब्जर्व करना शुरू करेंगे, अभी से प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल देखेंगे, अभी थ्योरी बस जो आपको कोई पढ़ा रहा है उसको सुनिए ढंग से, बस उसमें सिंसियर रहिए। जैसे आप अपने कॉलेज अपने स्कूल टाइम में रहे होंगे, नहीं भी रहे अब डेवलप कर लीजिए, कभी ना कभी तो करना पड़ेगा, राइट? क्योंकि अगर आप किसी जिले को हैंडल करेंगे जहां बाढ़ आ गई है, जहां फ्लड्स आए हैं, जहां रायट्स आए हैं, तो आपको थोड़ा तो आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल आनी चाहिए ना उसको हैंडल करने के लिए, बस वही डेवलप करनी। तो उसमें बस सोचने की एबिलिटी होती है, अच्छा ये प्रॉब्लम है, अच्छा मेरा एजुकेशन सेक्टर मेरे देश का अच्छा नहीं है, कैसे सॉल्व करूं, अच्छा या टीचर्स जो टीचर पॉपुलेशन वो सही नहीं है, तो टीचर्स रिक्रूट ही नहीं कर रही गवर्नमेंट, फंड्स नहीं है उनके पास, फंड्स कैसे जनरेट करें, ये सब प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स है। टीचर्स को कैसे मोटिवेट करें कि स्टूडेंट्स को अच्छे से पढ़ाए, स्टूडेंट्स को कैसे मोटिव करें कि वो स्कूल आए, ये सब बेसिक कॉमन सेंस का प्रॉब्लम है जिनकी आप स्टडी करते हैं, फैक्ट्स कलेक्ट करते हैं और आंसर को प्रेडिक्ट करते हैं, ठीक है? ओके सर, मेरा अकाउंट सर इस साल मेरा बीएससी फर्स्ट ईयर स्टार्ट होगा, तो अब मैं बीएससी के साथ यूपीएससी प्रिपरेशन कैसे स्टार्ट करूं, और बीएससी में जूलॉजी या बॉटनी कैसे कैसे चूज करूं? देखिए जूलॉजी या बॉटनी कैसे चूज करूं वो तो आपके ऊपर है, ठीक है, वो मैं सजेस्ट नहीं कर सकता, मेरा डोमेन नहीं है, मैं कभी उस चीज पे कमेंट नहीं करता जिसके बारे में मुझे पूरा नॉलेज नहीं है, ठीक है। बॉटनी या जूलॉजी कैसे चूज करना वो आप डिसाइड कीजिए, बट आप यूपीएससी में आपको वो हेल्प करेगा क्योंकि यूपीएससी ऑप्शनल देता है उस बारे में, राइट? तो वो आपको जो भी करें उसको अच्छे से करें ताकि आपको डबल एफर्ट नहीं डालना पड़े, ठीक है। आप एक बार में उसको ऐसा आप यूनिवर्सिटी का एग्जाम लिखेंगे तो आपको आइडिया लगेगा कि आप यूपीएससी में कैसे लिखना है, उसको उस माइंडसेट से लिखिए कि मैं यूपीएससी में कैसे लिखूंगा, वैसी प्रिपरेशन कीजिए, ठीक। ओके, डेली का टाइम टेबल कैसे करें सर, डेली कितने सब्जेक्ट्स पढ़ने चाहिए? अगेन शुरू में आप कितना हैंडल कर पाते हैं उस पर डिपेंड करता है, इसीलिए मैं कह रहा हूं शुरू करने में, खुद से शुरू करते हैं तो क्या होता है कि पता नहीं पड़ता कहाँ जाना है, वही वाली बात है कि आपको पहाड़ चढ़ना है बट रास्ता कौन सा लेना आपको नहीं पता, तो आप घूम सकते हो, ठीक है। इसीलिए क्या करते हैं, अगर आप हो सके, इफ यू कैन अफोर्ड इट, इफ यू कैन हैव, इफ यू हैव टाइम, तो आई वुड से एक अच्छा गाइडेंस लीजिए किसी से, ठीक है। अगर आपको गाइडेंस मिल जाता है
तो आप क्या है कि आपको एक पाथ सेट हो जाता है कि अच्छा इस पाथ पे चलना है, अब कैसे चलना, उसको एफिशिएंट कैसे बनाना है वो मैं डिसाइड करूं, वो आपको करना है कि एफिशिएंट कैसे बनाना है। बट शुरू में जो आपका इंटेलेक्ट होता है, जो आपका ब्रेन डेवलप होता है, आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है, वो सब आपकी शुरू में एक डेवलप हो जाती है, उसके बाद आपको अपना बस उसको रिफाइन करना है। ठीक है, तो मेरे हिसाब से शुरू में तो आप थोड़ा लिबरल अप्रोच रखिए कि मुझे कुछ हिंड्रेंस मत रखिए कि मुझे ये कर मुझे इतना ही करना है सर ने बोला है, या फिर मुझे इतना करना है मैंने उस टॉपर का देखा था। नहीं, हर एक की अपनी जर्नी होती है, हर बीमारी का अलग इलाज होता है, राइट। कोई भी आप देखेंगे डॉक्टर हर चीज के लिए सेम, एक डॉक्टर बैठा है कि उसको एक ही मेडिसिन देनी थी तो डिग्री क्यों लेके बैठे, 100 डॉक्टर क्यों बैठे, क्योंकि हर एक की अलग अलग ट्रीटमेंट होता है। आप अपना पहले जज कीजिए आपका कैसा दिमाग चलता है, आपको क्या इश्यूज है, उस हिसाब से आपका सोल्यूशन अलग होगा। तो किसी के लिए यूनिवर्सल फ्रेमवर्क नहीं है, हर कोई रियल टाइम में डिसाइड करता है समझदार इंसान कि अच्छा मुझे ये प्रॉब्लम है, मैं अपने सर से डिस्कस करता हूँ या मैडम से डिस्कस करता हूँ, या फिर मैं किसी नॉलेजेबल पर्सन से डिस्कस करती हूँ, या फिर मैं किसी क्लियर टॉपर पर्सन से डिस्कस करती हूँ, या फिर मैं इंटरव्यूज देखूँ किसी के, उस तरह से सॉल्व होता है। ओके सर, एनसीईआरटी बुक्स एंड न्यूज़पेपर इज इनफ टू क्लियर यूपीएससी एग्जाम, ये आपको खुद, यू विल बी वेरी गुड जज, यू विल बी बेटर जज जब आप तैयारी शुरू कर लेंगे। जब आप 5-6 महीने की तैयारी कर लेंगे ना, तब आप पुराने साल के पेपर्स उठाना शुरू करेंगे, तो आपको समझ में आएगा कि यस न्यूज़पेपर इज सफिशियंट फॉर करंट अफेयर्स पार्ट, बट न्यूज़पेपर इज रिक्वायर्ड टू अंडरस्टैंड द थ्योरी। थ्योरी आप मिस नहीं कर सकते, थ्योरी फाउंडेशन है, बट कौन सी थ्योरी पढ़नी है वो आपको करंट अफेयर से पता पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल आया था, कैब जो आया था सीएम, थोड़े टाइम पहले जो एनआरसी आया था, उसके बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में है सिटीजनशिप के बारे में। तो जब वो इवेंट हुआ तो आपको समझ में आया कि अच्छा इसके बारे में मैं कैसे समझूं, ओके इसका एक कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट है, तो आप पॉलिटी की बुक उठाएंगे या पॉलिटी के टीचर से कंसल्ट करेंगे, वो आपको बताएंगे कि अच्छा ठीक है ये यहाँ से आर्टिकल पढ़ते हैं, इसका ये कॉन्स्टिट्यूशनल बैकिंग है। तो इसका इकोनॉमिक एस्पेक्ट देखेंगे आप कि अगर सीए हो जाता तो 2.3 करोड़ लोग एलिजिबल होते हैं इंडिया में आने में फ्रॉम नेबरिंग कंट्रीज, क्या हमारे इकोनॉमिक कंडीशंस है कि हम उनको फीड कर पाएंगे, राइट। उसका सोशल एस्पेक्ट क्या होगा, इंडिया की डाइवर्सिटी पहले से है और डाइवर्सिटी आ जाएगी, एथनिक डाइवर्सिटी आ जाएगी, क्या हम उसको हैंडल कर सकते हैं, है ना। तो ये सब चीजें आप सोचना शुरू कर देंगे। हर चीज की पॉलिटिकल डायमेंशन होती है, हर एक चीज की इकोनॉमिक डायमेंशन होती है, हर एक चीज की सोशल डायमेंशन होती है, राइट, एनवायरमेंटल डायमेंशन होती है, लीगल डायमेंशन होती है, ये सब आप जब पढ़ना शुरू करते हैं आपको अपने आप समझ में आता है। वो आपको न्यूज़पेपर से मिलता है और थ्योरी से मिलता है, थ्योरी आपको एनसीईआरटी से भी मिलती है। कुछ कुछ टॉपिक है जो कि करंटली नए आ रहे हैं दुनिया के सामने, जो कि एनसीईआरटी में नहीं है। फॉर एग्जाम्पल कोरोना वायरस आ गया, आप देखेंगे एनसीईआरटी तो वहाँ वायरस के बारे में है बट कोरोना वायरस के बारे में नहीं, तो आपको थोड़ा बाहर से पढ़ना पड़ेगा, राइट। तो आपको डायनामिक अप्रोच रखनी पड़ेगी कि क्या चाहता है यूपीएससी, उसको कैसे सॉल्व करना, वो आपको समझ में आएगा ग्रेजुअली। चलो अब अगला पढ़ते हैं। सर आई एम परस्यूइंग माय मास्टर्स इन इकोनॉमिक्स बट आई वांट टू चूज सोशियोलॉजी, इज इट ओके। देखिए सोशियोलॉजी आप एनी डे चूज कर सकते हैं, सोशियोलॉजी इज, मैं इसके बारे में कभी वर्ड भी यूज करता हूँ, ये एक बहुत सेफ बेट होती है। सोशियोलॉजी का सेफ बेट इसलिए है कि सोशियोलॉजी क्या करता है, आपको बहुत हेल्प करता है एसे राइटिंग में, GS1 में सोसाइटी हाफ ऑफ द GS1 के 120 मार्क्स आउट ऑफ सोशियोलॉजी आता है, GS2 में 60 मार्क्स है, GS3 में 60 मार्क्स है, एथिक्स में केस स्टडी उससे आती है, राइट। तो आपको जीएस में बहुत हेल्प करता है, क्योंकि एक सी अल्टीमेटली जब आप एडमिनिस्ट्रेटर बनेंगे आपको सोसाइटी से डील करना है, आपको ह्यूमंस को मैनेज करना है, ह्यूमन बीइंग्स को मैनेज करना है, तो आपको सोसाइटी की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, सोशियोलॉजी आपको वो देता है। तो आपका एप्टीट्यूड बहुत ज्यादा डेवलप हो जाता है एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, तो सोशियोलॉजी बहुत हेल्प करता है। बट अगर आपका मास्टर्स कर रहे हैं आप इकोनॉमिक्स में, बट वो एक बहुत एक टेक्निकल सब्जेक्ट है, जो एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करेगा वो टेक्निकलिटीज एक्सपेक्ट करेगा। अगर आपको लगता है कि आपकी मास्टर्स में आपको ये लगता है कि आप एड्रेस नहीं कर पा रहे उन चीजों को, तो प्लीज उसको मत अटेम्प्ट कीजिए, उसको फिर आप चूज कीजिए। और ह्यूमैनिटीज में आना है तो अगर आपके दिमाग में कोई सब्जेक्ट ऐसा नहीं है तो आप सोशियोलॉजी चूज कर सकते हैं, इसमें गाइडेंस मिल जाता है अच्छे, नहीं तो आप इकोनॉमिक्स रखिए। अगर आप कॉन्फिडेंट है कि नो आई कैन डू इट, आई हैव अ बैकग्राउंड, आई नो द क्वेश्चंस, आप देखिए इससे अच्छा आप ये कीजिए 10 साल के पेपर्स पहले एनालिसिस करना शुरू कीजिए। आप पुराने 10 साल के पेपर उठाइए, उनको देखिए, अगर आप उसको एड्रेस कर सकते हैं तो आप गो फॉर इट, अदरवाइज आप इसको चूज कीजिए।
बट अगर आप इकोनॉमिक्स चूज करेंगे तो आपको जीएस में एक्स्ट्रा एफर्ट डालना पड़ेगा, क्योंकि इकोनॉमिक्स थोड़ा साइंटिफिक सब्जेक्ट है, सोशियोलॉजी थोड़ा ह्यूमैनिटीज एस्पेक्ट आता है, सोशल साइंस है, तो आपको एप्टीट्यूड फिर अलग से डेवलप करना पड़ेगा, उसको आप फिर एफर्ट डाल के पढ़िएगा। ठीक है, अब कैन वी यूज डिफरेंट लैंग्वेजेस इन मेंस? देखिए, मेंस एंड इंटरव्यू, मैं आपको बता रहा था प्रीलिम्स जो है वो सिर्फ इंग्लिश और हिंदी में होता है, बट मेंस और इंटरव्यू आप लिख सकते हैं गुजराती में। आप गुजराती में पेपर ले, आप गुजराती में मेंस लिख सकते हैं, आप गुजराती में इंटरव्यू भी दे सकते हैं, यूपीएससी आपको ये अपॉर्चुनिटी देता है। आई थिंक पिछले साल 8 लोग ऐसे थे जिन्होंने गुजराती में लिखा था और क्लियर किया था, राइट? सो यू कैन डू इट। अच्छा सर, 12th में 5-6 घंटे पढ़ना है क्या? देखिए, ये क्वेश्चन आप मुझसे आज पूछ रहे हैं क्योंकि आपने अभी तक शुरू नहीं किया है। आप मेरे वर्ड्स मार्क कर लीजिए, जिस दिन आप पढ़ना शुरू करेंगे आपको मजा आने, अगर शुरू में थोड़ा दिक्कत आएगा तो उसको रखिए अपने हिसाब से 3-4 घंटे, 5 घंटे, 6 घंटे, पर जिस दिन आपको मजा आने लगेगा पढ़ने में आप ये क्वेश्चन नहीं पूछेंगे। आपका, मैं आपको बता रहा हूँ ना, एक पैशन आ जाता है कि जब भी फ्री टाइम मिला मोबाइल में उठाया, कुछ ना कुछ पढ़ लिया, कोई वीडियो देख लिया इसका, कोई कोई नोट्स पढ़ लिए, है ना, वो पैशन आ जाएगा आप में। तो आप शुरू में अपनी स्पीड से करिए, बट आप में पैशन डेवलप होगा अगर आप सिंसियर रहें, अगर आप उस वर्दी को देख के, उस जॉब की प्रोफाइल को देख के, अगर आप इनकम टैक्स के रुतबे, उसकी पावर को देख के, अगर आप रेलवे की जो डीआरएम होता है जो कि पूरा अंडर करता है, उसकी पावर को देखते हैं, जिसके अंडर 1000 एम्प्लॉय होते हैं, एक्चुअली डीआरएम के अंदर 5000 होते हैं, एक जोनल, सब जोनल के अंदर 1000 लोग काम करते हैं, अगर आप वो लाइफ देखना चाहते हैं तो आपने अपना पैशन आएगा और आप उसको अपने आप में, आपको फिर ये नहीं बोलना पड़ेगा कि मैं 5 घंटे पढ़ू 6 घंटे पढ़ू, अपने आप हो जाता है। ठीक है, आफ्टर 12th क्या है सर, मैं गुजराती लिखने को, कोई ड्रॉबैक नहीं है गुजराती में लिखने में, इसमें ड्रॉबैक लिखने में नहीं आता, एग्जामिनर खूब, देखिए एग्जामिनर एक पढ़ा लिखा इंसान है, वो रीजनिंग जानता है, बट क्या आप एक्सप्रेस कर पाएंगे उसको गुजराती में? क्या आपके पास, देखिए जो आपको अभी पता है वो नहीं लिखना है एग्जाम में, आपको कुछ अच्छा पढ़ के वो लिखना है। तो आप जो अच्छा पढ़ेंगे, क्या आप अच्छे सोर्सेस हैं आपके पास गुजराती में? आप अगर इंग्लिश में पढ़ रहे हैं, हिंदी में पढ़ रहे हैं, बट आप उसको गुजराती में ट्रांसलेट कर रहे हैं, तो आप जरूर किसी से रिव्यू करवाइएगा पहले। आर यू एबल टू एक्सप्रेस योर सेल्फ इन नॉन इंग्लिश नॉन हिंदी लैंग्वेज, इन स्पाइट ऑफ रीडिंग इन लोकल लैंग्वेज, इन स्पाइट ऑफ एबल टू ट्रांसलेट फ्रॉम लोकल लैंग्वेज टू इंग्लिश, फ्रॉम इंग्लिश हिंदी टू लोकल लैंग्वेज, क्या आप उसको एक्सप्रेस कर पा रहे हैं? इफ यू कैन डू इट, देन कोई एग्जामिनर कभी डिस्क्रिमिनेट नहीं करता। ठीक है सर, मेरा बीएससी विद बायोकेमिस्ट्री सब्जेक्ट था, तो ऑप्शनल सब्जेक्ट कौन सा चूज करना चाहिए? देखिए, अब ये आपका साइंटिफिक, अब थोड़ा साइंस बैकग्राउंड है, अगर आप ह्यूमैनिटीज में कंफर्टेबल अभी नहीं है, जैसे सोसाइटी और के बारे में आपको, तो मैं रिकमेंड करूंगा एक ह्यूमैनिटीज का सब्जेक्ट उठाइए। मैं इसलिए नहीं रिकमेंड करूंगा कि मेरा था, मैं इसलिए रिकमेंड करूंगा कि मैंने देखा है जो क्लियर करते हैं। आपने देखा होगा एक पैटर्न है कि बहुत सारे लोग इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आते हैं, और अराउंड 30% के आसपास पीपल 40% आ जाते हैं, तो वो कभी भी इंजीनियरिंग चूज नहीं करते, कोई भी नहीं करता, मैंने बहुत कम देखा है, अराउंड 10% लोग चूज करते हैं इंजीनियरिंग। कारण यही है कि ऑप्शनल देख लूंगा मैं, बट वॉट अबाउट जीएस, वॉट अबाउट एसे राइटिंग, उसके लिए फिर एक्स्ट्रा एफर्ट डालो, राइट? तो क्यों ना मैं ऐसा, तो ह्यूमैनिटीज में आप कुछ, देखिए ह्यूमैनिटीज में आपका सब्जेक्ट है, आप सोशियोलॉजी है, एंथ्रोपोलॉजी है, आपके पास पॉलिटिकल साइंस है, आईआर है, ठीक है, वो उसमें हेल्प कर देता है आपको GS2 में। फिर आप हिस्ट्री ले सकते हैं, आप ज्योग्राफी ले सकते हैं, ठीक है, हिस्ट्री ज्योग्राफी का इतना ही प्रॉब्लम है कि वो GS1 तक लिमिटेड है, और थोड़े टेक्निकल सब्जेक्ट हैं, जो जो फंडामेंटल ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट्स हैं वो ज्यादा प्रेफर कीजिएगा अगर आपका साइंटिफिक बैकग्राउंड है, क्योंकि क्या होता है साइंटिफिक बैकग्राउंड वाले के लिए 1+1 2 ही होता है हमेशा, वो ज्यादा डायमेंशन नहीं दे पाते आंसर को, वो बोलते हैं ये है तो है ऐसा, बट जो इसका सोशल, जो थोड़ा सा ह्यूमैनिटीज पढ़ लेता है वो समझता है कि इंसानों से जब आप डील करते हैं तो हमेशा 1+1 2 नहीं होता, थिंग्स आर नॉट ऑलवेज इन ब्लैक एंड व्हाइट, देर इज सम मिडिल ग्राउंड। जब आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, सोसाइटी में बहुत सारे इंटरेस्ट ग्रुप्स होते हैं, एक पैसे वाला ग्रुप है, एक गरीब ग्रुप है, तो ये नहीं कि अगर पैसे वाला ग्रुप ईमानदार है तो आप उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन करेंगे, नहीं, सबके पहले इंटरेस्ट को आपको बैलेंस करना है, तो आप मिडिल पाथ चूज करते हैं, राइट?
इंजीनियरिंग वाला एक साइड का डिसीजन, मतलब इंजीनियरिंग सेंस साइंटिफिक ग्राउंड वाला प्रॉब्लम होती है वो देखता है या तो ये सही है वो सही है, नहीं दोनों सही है, उनको रिकंसाइल करके एक मिडिल पाथ चूज करना, तो वो आपको डेवलप होता है ह्यूमैनिटीज से। तो मेरे हिसाब से आप चूज कर सकते हैं ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट। कैन वी स्टार्ट स्टडिंग एट द एज ऑफ 18 एंड द मिनिमम एज फॉर एलिजिबल फॉर यूपीएससी? से मिनिमम एज एलिजिबिलिटी के लिए है 21 ईयर्स, राइट? उससे पहले आप नहीं लिख सकते, बट एक आपका प्लस पॉइंट हो जाता है आप 18-19 के एज में शुरू करते हैं कि आप इधर उधर की चीजें पढ़ने के बजाय आप एक फोकस्ड हो जाते हैं, और जब 21 का बारी आता है तो आप यू आर वेरी वेल पोजिशन टू क्लियर दिस एग्जाम। ठीक है, आपके पास एक अपर हैंड होता है अपने पीयर्स के मुकाबले, राइट? तो इसमें कभी राइट टाइम नहीं होता यूपीएससी की तैयारी करने के लिए। आप मैंने 27 की ईयर में शुरू किया क्योंकि मुझे तब पता पड़ा कि यूपीएससी का एग्जाम होता है जिसमें ये सब अपॉर्चुनिटीज मिलती है, कि आपको इतनी सी उम्र में, कि आपको इतनी जल्दी एक टीम लीड कर, इंसानों की टीम लीड करने के लिए दिया जाता है, आपको पूरा जिला मिलता है, आपको अपना ज्यूरिसडिक्शन मिलता है, राइट? आपको देश के लिए कॉन्ट्रीब्यूट करने का पैसा, यू आर ऑन अ पेड सोशल सर्विस, आपको सैलरी मिलती है। आपको पता है सिविल सर्वेंट की सैलरी कितनी होती है? इनिशियल पैकेज आपका 11 लाख से शुरू होता है, जो कि बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर नहीं दे पाते। तो इतना वेल पेड जॉब है, उसके बाद आपको देश के लिए कुछ करने का मौका मिलता है, राइट? तो हर तरह से एक ये, और आपने भी देखा होगा कोरोना टाइम्स में प्राइवेट सेक्टर की क्या हालत हुई, तो लोगों का झुकाव इसीलिए बढ़ा क्योंकि ये एक ऐसा जॉब है जिसमें आप कोरोना टाइम में देश में कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं और अपनी जॉब भी सिक्योर कर सकते हैं और अपनी फैमिली को भी सस्टेन कर सकते हैं। तो इट्स अ मल्टीपर्पज एग्जाम। ओके, अच्छा अब आप पूछ रहे हैं हाउ टू, सर आई ट्राइड मेनी टाइम्स टू रीड द हिंदू बट आई कुड नॉट ग्रास्प प्रॉपरली, सो कैन आई यूज सच ऑनलाइन वेबसाइट फॉर द करंट अफेयर्स? ये बहुत यूजफुल क्वेश्चन है, बहुतों के काम आएगा कि जब आप हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस पढ़ते हैं या फिर एनी ऑफ द न्यूज़पेपर आपकी लोकल लैंग्वेज में भी, जब आप क्वालिटी आर्टिकल्स पढ़ते हैं देन यू स्टार्ट फेसिंग ए प्रॉब्लम। क्या आपने कभी सोचा है कि ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है? ये प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि आपका वो बैकग्राउंड नहीं है, आपने कभी, और वो किसी का भी नहीं होता, मेरा भी नहीं था, मैं तो कभी न्यूज़पेपर पढ़ता ही नहीं था पहले, ठीक है? तो जब वो बैकग्राउंड नहीं होता तो थोड़ा टाइम लगता है माइंड को एडजस्ट करने में कि मेरे साथ हो क्या रहा है, वाई आई एम फोर्स टू डू समथिंग न्यू, एक कंफर्ट जोन से बाहर खींचने की आप कोशिश करते, ठीक है? वो कभी आपने जब बचपन में आपने जब पढ़ना शुरू किया था, फॉर एग्जाम्पल स्पीकिंग इंग्लिश, किसी का बैकग्राउंड नहीं होता स्पीकिंग इंग्लिश का, बट जब कोई जॉब अपॉर्चुनिटी आती है तब आप इंग्लिश स्पीकिंग की प्रैक्टिस करना शुरू करते हैं। क्या आप पहली बार में फ्लुएंटली बोल लेते हैं? नहीं, आपको दिक्कत आती है, आपको इरिटेशन होता है, आपको फ्रस्ट्रेशन होता है कि क्यों कर रहा हूं मैं, माइंड भी यही बोलता है कि कंफर्ट जोन था ना, क्यों आ रहे हो बाहर, बट आपको पता है उसके कितने बेनिफिट्स होते हैं बाद में, राइट? तो आप उसको करते हैं। वैसा ही न्यूज़पेपर के साथ है, शुरू में आपको थोड़ा सा लगेगा क्योंकि आपके माइंड को टाइम लगता है एडजस्ट करने में। तो जो आप कह रहे हैं कि मैं किसी और वेबसाइट से मैं सीधा कंटेंट उठा लूं वो सुन लूं, देखिए मैंने एक वर्ड लिखा था हार्डवर्क में कि कोई शॉर्टकट नहीं है, क्योंकि जब आप आर्टिकल पढ़ते हैं न्यूज़पेपर में तो ये सिर्फ आपको कंटेंट नहीं देता, ये आपको एक्सप्रेस करने की टेक्निक बताता है, कैसे वो जो आर्टिकल लिखता है, जो जो भी लिखता है वो आपको सिक्वेंशियली बताता है कि देखो ये प्रॉब्लम है, ये इश्यूज है, ये सॉल्यूशन हो सकता है, अच्छा ये हर्डल्स हैं, ये हर्डल्स को हम कैसे ओवरकम कर सकते हैं, ठीक है? और फिर एक अच्छा सा एंडिंग देता है, वो होपफुल फ्यूचरिस्टिक एंडिंग देता है। क्या आपको वो कंटेंट जो दे रहा है समराइज करके, क्या आपको वो दे पाएगा? नहीं दे पाएगा। तो आपको शुरू में तो कोई शॉर्टकट नहीं, शुरू में आप पढ़िए न्यूज़पेपर ईमानदारी से, बुरा लग रहा है लगने दीजिए, माइंड को थोड़ा सा शुरू में लगता है वो नेचुरल है, वो आने दीजिए, उसको फेस कीजिए, भागिए मत उससे, उसको आप फेस करेंगे आपके अंदर बहुत सारी चीजें डेवलप होंगी, ओवरऑल पर्सपेक्टिव डेवलप होगा, फिर जब आप रिवाइज करने जाएंगे उस चीज को तब आप इसको उठाइए। जब भी आपको रिविजन करना है तब आप किसी भी कोचिंग का मेटीरियल उठाइए और आप उसको अच्छे कोचिंग, अच्छा क्वालिटी मेटीरियल जो कि आपको अच्छे से एनालिसिस देगा, उसको आप उससे रिवाइज कीजिए, तो आपको याद आ जाएगा, अच्छा मैंने ये आर्टिकल एक बार पढ़ा था, इसकी एक और डायमेंशन है जो इस पर्सन ने मिस किया है, मैं और अच्छा लिखूंगा इससे, राइट? तो ऐसे अप्रोच कीजिए। अच्छा कोई हिंदी न्यूज़पेपर, देखिए हिंदी न्यूज़पेपर का ऐसा है कि मुझे इतना नॉलेज नहीं है क्योंकि मैंने इंग्लिश मीडियम से दिया एग्जाम, है ना? तो मैं आपको चेक करके बता सकता हूँ या आपको इन्फॉर्म कर देंगे, मैं जैसे चहल में मैं उनको इन्फॉर्म करूंगा, मैं I'll inquire about
फ्रॉम दोज पीपल, मेरे जो दोस्त जिन्होंने हिंदी मीडियम से दिया है, मैं उनसे पता करके आपको बता सकता हूँ, क्योंकि मुझे अभी राइट नाउ नहीं पता, क्योंकि मैंने इंग्लिश मीडियम से दिया है, तो हिंदी का कोई न्यूज़पेपर अच्छा होगा, मैं आपको पता करके अच्छे से बताऊँ, ठीक है? ओके ओके, विल टेक न्यू क्वेश्चंस सर। नाउ आई एम फिनिशिंग माई बीकॉम, सो आफ्टर दैट कैन आई गेट स्टार्ट? हाँ, सी इफ यू कैन सी, इट्स नॉट अबाउट यू विल स्टार्ट थिंक अबाउट अ डे एंड यू विल प्लग ऑन समथिंग, यू विल स्विच ऑन समथिंग दैट ओके फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स आई एम स्टार्टिंग यूपीएससी प्रिपरेशन। इट्स नॉट लाइक दैट। आपको जब पता है कि अल्टीमेटली आपको न्यूज़पेपर पढ़ना है, थ्योरी जाननी है, तो थ्योरी अभी आप छोड़ दीजिए, अगर आप बीकॉम के बाद करना चाहते थ्योरी पढ़ छोड़ दीजिए, बट आप अखबार तो पढ़ सकते हैं, आप न्यूज़पेपर तो पढ़ सकते हैं, राइट? वो पढ़ना शुरू कीजिए, थोड़ा इंटरेस्ट डेवलप कीजिए, न्यूज देखिए, अच्छी क्वालिटी न्यूज देखिए, आप बीबीसी न्यूज देखिए जिसमें आपको थोड़ा आइडिया लगता है कि दुनिया में क्या हो रहा है, न्यूज चैनल जो अच्छे आपको लगता है, जैसे एनडीटीवी एक है जो कि थोड़ा अच्छा एनालिसिस देता है, हालांकि उसका थोड़ा नेगेटिव एस्पेक्ट ये है कि थोड़ा सा वो एंटी गवर्नमेंट चले जाते हैं, आप उसको इग्नोर कीजिए उस एस्पेक्ट को, बट आप कंटेंट अच्छा देखिए, ठीक है? एक पर्सन है केशव जो बार बार पूछ रहे हैं कि सर कैन आई कैन वी रीड राजस्थान पत्रिका फॉर करंट अफेयर्स, क्यों नहीं पढ़ सकते आप राजस्थान? देखिए उसके अंदर एक एडिटोरियल एस्पेक्ट आता है, मैंने देखा है राजस्थान पत्रिका, उसमें एक एडिटोरियल पार्ट होता है, आप उसको पढ़िए, आप उस चीजों को देखिए, पढ़ना कोई बड़ी बात नहीं है, उसको पढ़ के आप एनालाइज करिए कि ये जो इसने लिखा है एडिटोरियल, एडिटर ने क्यों लिखा है ये, ऐसा क्या हुआ, अभी आपको एक टॉपिक मिल गया वहां से पढ़ा, अब आप गूगल पर जाइए, या आपने कोचिंग, अगर आपने कोचिंग है तो अपने टीचर से डिस्कस कीजिए, सर मैंने ये आर्टिकल पढ़ा आज, मेरे को ये चीज सही नहीं लगी, या फिर मुझे ये चीज समझ नहीं आई, है ना? अगर आपको कोई टीचर नहीं है तो आप गूगल कीजिए, आपको उसमें थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा वेस्ट होता है, क्योंकि आपको 4-5 आर्टिकल देखने पड़ते हैं, उसके बाद समझ में आता है क्या हो रहा है, ठीक है? वो करिए, फिर आपको टॉपिक ब्रॉडली समझ में आएगा कि अच्छा ये एस्पेक्ट भी है, क्योंकि जो भी आर्टिकल लिखता है वो सिर्फ एक साइड लिखता है यूजुअली, क्योंकि वो एक स्ट्रांग पॉइंट रखता है अपना, तो उसकी अदर साइड होगी, हर सिक्के के बहुत पहलू होते हैं, आप उस पहलू को फिर नेक्स्ट से देखिए। तो यस यू कैन चूज योर लोकल न्यूज़पेपर, हिंदी न्यूज़पेपर, आप उसको पढ़िए उसके आर्टिकल से, फिर आपको एक्स्ट्रा एफर्ट डाल के इधर उधर और थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है? एक क्वेश्चन आया है, सर आई हैड कंप्लीटेड माई डिग्री इंजीनियरिंग इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग, कैन आई स्टार्ट माई आईपीएस स्टार्टअप, कैन आई स्टार्ट माई आईपीएस स्टार्टअप? राहुल देवकर, एक्चुअली मैं लास्ट पार्ट नहीं समझ पाया, कैन आई स्टार्ट माई आईपीएस स्टार्टअप, तो इसके बारे में आप अपना फिर से क्वेश्चन क्लियर कर लीजिएगा। एज फार एज आई नो फॉर द फर्स्ट पार्ट आई विल आंसर कि आप भले कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से, इट डजेंट मैटर, जैसे मैंने डेंटिस्ट वाली बात बताई थी कि आप कहीं से भी शुरू कर सकते हैं। आईपीएस ट्रेनिंग, ओके यू आर सेइंग दैट वंस यू क्लियर द एग्जाम, हाँ, तो इट डजेंट, योर इंजीनियर, योर बैकग्राउंड, योर ग्रेजुएशन बैकग्राउंड डजेंट कम इन टू पिक्चर ना, राइट? योर बैकग्राउंड डजेंट कम इन टू पिक्चर, आपको प्रिपरेशन सबको कॉमन ही करनी है, ओके। कोचिंग क्लासेस कब से स्टार्ट करना चाहिए? देखिए ये क्वेश्चन जब मैं आपको कह रहा था कि गाइडेंस वाली पार्ट, तो शुरू में देखिए गाइडेंस शुरू में ही ज्यादा जरूरत पड़ती है, क्योंकि तो शुरू में आपको पता नहीं होता कि करना क्या है, ये गेम क्या है, गेम को समझने के, देखिए जब गेम में उतरते हैं उससे पहले रूल्स तो पता हो कि खेलना क्या है, कैसे खेलना है, कहाँ चौका पड़ता है, कहाँ छक्का पड़ता है, बॉलर कैसे बोल्ड कैसे होता है, आउट कैसे होता है, ये सब चीजें तो शुरू में ही जरूरत पड़ती है। आप अगर सचिन तेंदुलकर की बायोग्राफी देखेंगे ना, आपको समझ में आएगा कि वो क्यों इतने ऊपर तक जा पाए, क्योंकि तो उसका जो कोच था आचरेकर, वो सबसे पहले उसको बहुत अर्ली मिला लाइफ में, राइट? तो जितना जल्दी देखो शुरू में आप इससे कीजिए, बाद में आपको खुद को समझ में आता है कि क्या करना है, क्या नहीं करना, क्या छोड़ना है, क्या पकड़ना है, वो बाद में आता है, तो शुरू में आपको कोच गाइडेंस की जरूरत होती है। व्हेन आई से गाइडेंस आई मीन कोचिंग मिल जाए, या कोई अच्छा टीचर मिल जाए, या कोई अच्छा मेंटर मिल जाए, या फिर कोई टॉपर मिल जाए जो कि आपको पर्सनल गाइडेंस दे सकता है, इस तरह से को मिल जाए तो वो सबसे बढ़िया होता है। तो शुरू में जल्दी जितना शुरू में कर सके उतना अच्छा है, ओके। तो आई थिंक आई एम क्लियर ऑन दैट पार्ट। अब मैं अगला क्वेश्चन लेता हूँ, बिकॉज ऑफ अपर्णा इज सेइंग बिकॉज ऑफ वाइड सिलेबस हाउ आई कैन स्टडी थिंग्स सेलेक्टिवली व्हिच हैव टू स्टडी एंड व्हिच आई हैव टू स्किप, दैट इज द सेम थिंग आई मेंशन माय स्लाइड आल्सो, दैट यू कैन नॉट डिसाइड इन योर इनिशियल फेज व्हाट इज रिक्वायर्ड एंड व्हाट इज नॉट, व्हाट टू स्टडी एंड व्हाट टू स्किप, राइट? वाई? बिकॉज योर इंटेलेक्ट हैड नॉट योर डेवलप,
आपका दिमाग अभी तक तो उतना डेवलप हुआ नहीं है कि आप पिक एंड चूज करना शुरू करें, आप सेलेक्टिव हो, राइट। ये आपको अंडरस्टैंडिंग कहाँ से आती है? जब कोई आपको बताता है, व्हेन समवन टेल्स यू ओके दिस इज इम्पोर्टेंट, दिस इज नॉट इम्पोर्टेंट बिकॉज दिस हैज नॉट बीइंग आस्क्ड बाय यूपीएससी इन लास्ट 10 to 20 years, और दे विल टेल यू ओके दिस टॉपिक इज स्लाइट कॉन्ट्रोवर्शियल, दिस कॉन्ट्रोवर्शियल टॉपिक यूपीएससी कैनॉट डेयर टू आस्क, राइट, सो लीव दिस टॉपिक। फॉर एग्जाम्पल आप देखते होंगे एग्जाम में कुछ ऐसे टॉपिक्स आते हैं जो कि हाईली कॉन्ट्रोवर्शियल है, गवर्नमेंट के कभी अगेंस्ट होते हैं, कभी गवर्नमेंट के एकदम फेवर में होते हैं, तो वो थोड़े से कॉन्ट्रोवर्शियल होते हैं जिनमें कोई ऑब्जेक्टिविटी लिख नहीं सकता, तो यूपीएससी इनको अवॉइड करता है। या आपको कहां से पता पड़ेगा, या आपका टीचर बताएगा, या आपका मेंटर बताएगा, या आपका कोच बताएगा, या आपका ट्रस्टेड पर्सन बताएगा कि अच्छा ये चीज मत करो, डोंट वेस्ट योर टाइम इन। थिंग इज वी स्टार्ट लाइकिंग रीडिंग अबाउट पॉलिटिकल न्यूज, ओके दिस मिनिस्टर डिड दिस, दिस मिनिस्टर डिड दिस, मोदी जी सेड दिस, राहुल गांधी सेड दिस, नहीं, देन यू कैन दिस इज गार्बेज फॉर यूपीएससी, राइट। यूपीएससी विल नॉट ड्वेल इनटू पर्सनल लीडरशिप, तो दिस विल कम टू यू थ्रू योर गाइडेंस, बिकॉज यू कैनॉट डिसाइड व्हाट यू कैन डिसाइड, बट लेटर इन योर पार्ट व्हेन योर इंटेलेक्ट हैज डेवलप्ड। इफ यू स्टार्ट डिसाइडिंग योरसेल्फ एट द अर्ली स्टेज, यू विल बी मिस्टेकन दैट यू आर डूइंग राइट, बट यू विल नॉट रीच टू द फाइनल स्टेज। आपको लगेगा आप सही कर रहे हैं, ये चीज इंपॉर्टेंट नहीं है, ये चीज इंपॉर्टेंट है, ये एक्चुअली आपको इसलिए आइडिया नहीं लगेगा क्योंकि आपने वो गेम देखा नहीं है अभी तक, राइट ओके। अब अगला क्वेश्चन लेते हैं, सर कोर्स फॉर आईएएस एंड आईपीएस आर सेम, यस मैंने जो आपको शुरू में दिखाई थी स्लाइड उसमें ये था, यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन जो है, जो कि मोस्ट प्रेस्टिजियस है, उसके अंदर यूपीएससी सिर्फ एक सर्विस के लिए हायर नहीं करता, यूपीएससी आपको रिक्रूट करता है 24 सर्विसेज के लिए। अब क्या है, एक सर्विस की प्रेस्टीज जो बन गई है उसके कारण एक हायरार्की आ गई है, यूपीएससी कभी हायरार्की नहीं बोलता, इसीलिए यूपीएससी आपसे प्रेफरेंसेस मांगता है, ठीक है, कि आपको कौन सी सर्विस चाहिए, तो आप प्रेफरेंसेस देते हैं 24 सर्विसेज के। मोस्टली जो पहला प्रेफरेंस सबका होता है वो होता है आईएएस, ठीक है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस। सेकंड प्रेफरेंस जो लोगों का आता है वो डाउटफुल होता है, कई लोगों को पुलिस सर्विस अच्छी लगती है, इंडियन पुलिस और आईपीएस चूज करते हैं, कईयों को इनकम टैक्स अच्छा लगता है, वो रेवेन्यू कमिश्नर बनना चाहते हैं, ठीक है, तो वो आईआरएस चूज करते हैं, फिर उसके बाद कस्टम जीएसटी आता है, सो इट गोज लाइक दैट। देन सम पीपल लाइक आईआरटीएस, आई हैव अ फ्रेंड हु गेव रेलवे सर्विस एज अ सेकंड प्रेफरेंस आफ्टर आईएएस। सो उसके बाद सेंट्रल सर्विस में और आता है, जैसे आपके पास फिर उसमें थोड़ी सर्विस, जैसे इंडियन कॉर्पोरेट लॉ सर्विसेज आती है आईसीएलएस, इंडियन पोस्टल सर्विस आती है, इंडियन टेलीकम्युनिकेशन सर्विस, सारे ऑप्शन है, यस, इंडियन फॉरेन सर्विस आती है आईएफएस, जो कि प्रेस्टिजियस सर्विस है, जो कि आप एम्बेसडर बनके किसी कंट्री इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं, आपका आप एम्बेसडर बनते हैं अदर कंट्रीज के लिए, आप पूरा लाइफ बाहर बिताते हैं, आप इंडिया में भी बिताते हैं जब आप इंडिया आ जाते हैं आफ्टर 10 years ऑफ योर दिस थिंग फ्रंट टेन्योर, एक बार आप इंडिया में रहते हैं, पॉलिसी मेकिंग करते हैं फॉरेन डोमेन में, फिर आप वापस चले जाते हैं, तो इस तरह से फॉरेन सर्विस है, राइट। तो सबके लिए सेम सिलेबस है, यस, एक फॉरेस्ट सर्विस करके होता है एग्जाम, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, उसके लिए एग्जाम थोड़ा डिफर कर जाता है, प्रीलिम्स दोनों का सेम होता है, सिविल सर्विस एग्जाम और फॉरेस्ट सर्विस का प्रीलिम्स सेम होता है, उसके बाद फॉरेस्ट सर्विसेज का एग्जाम अलग होता है, जो सिविल सर्विस एग्जाम मेंस से अलग होता है, उसमें 6 सब्जेक्ट, उसमें 6 एग्जाम, 6 पेपर होते हैं, इसमें 2 ऑप्शनल चूज करने पड़ते हैं, उनके 4 पेपर होते हैं और एक जनरल इंग्लिश एंड जनरल नॉलेज के 2 पेपर और होते हैं, राइट। उसके लिए मेंस अलग होता है, इंटरव्यू अलग होता है, प्रीलिम्स दोनों का सेम होता है, उसमें वैकेंसी बहुत कम होती है, उसमें अराउंड 100-110 वैकेंसीज होती है, इसमें 1000 के आसपास वैकेंसीज होती है, राइट। थोड़ा सा फॉरेस्ट सर्विस अलग होता है, बाकी सब सेम होता है, और सिलेबस दोनों के लिए सेम होता है, बस एक एक्स्ट्रा ऑप्शनल पढ़ना पड़ता है फॉरेस्ट सर्विस के लिए, ठीक है। सर आईएएस ऑफिसर के पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज होती है पर ईयर? अगर आप देखेंगे यूपीएससी हर साल पब्लिश करता है और यह चेंज होती है, बट देर इज अ पैटर्न कि पिछले 10 साल में ये 180 पर स्टिक, कैन यू ऑल प्लीज राइट, हेलो
हाँ हेलो, एम आई ऑडिबल? आई वुड रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज टाइप। ओके, आई थिंक आई एम ऑडिबल नाउ। यस, ओके। सो आई टेक द क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि ओके, या द नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट शुड वी सॉल्व अर्लियर ईयर पेपर? यस, व्हाई? बिकॉज नॉट जस्ट फॉर द सेक ऑफ, आई थिंक आई एम ऑडिबल नाउ। If for those who for whom I'm not audible, please try to reload in case I'm not audible or visible. Okay, I'm visible now. So why previous year's papers are important? Because it gives you an understanding. Don't try to think that these questions will come again. No, but it will give you an understanding. Okay, how UPSC asks. But don't go into previous year questions in the initial phase. Avoid going to the previous year paper in the initial phase. Why? Because initially when you don't have much understanding, much content about the topics happening around you, you will start fearing because you will not be able to answer those questions initially, and you will start thinking, oh, I'm not able to answer, should I attempt this exam or not? So avoid, before you do a one full round of your syllabus, either in a coaching or by yourself, don't try to attempt UPSC papers. You can go through them, but don't try to answer. Just think that, okay, once I develop my understanding of theory, I'll address it. Then only you come back to this thing. ठीक है? Okay. Sir, I am in 12th commerce is option. Which option subject should I use? See, I think I answered you Bhavya earlier also. Your ultimately you have to convince examiner that you understand the things, right? So if you are comfortable with commerce, you are scoring good in that, then choose it. But the only drawback is you will have to work hard in your GS part, right? Your humanities aspect. So if you can work hard there, then go for commerce. If not, then I would say try studying society part or decide after your graduation. Till then, keep it in mind and decide after your graduation. Okay. Position depends on rank. Yes, definitely. Keshav, position depends on rank because there are two criteria. One, what preferences you give. If you give IAS first, then IPS or foreign service or revenue service, whatever you give. After that, UPSC sees that how UPSC sees that what is your rank based. See, if you have higher rank, first you will get your preference. And seats are limited for every service. Like for IAS, it is 180. IPS, it is 150. Foreign services, it is only 35. For revenue service, it is 70. In income tax, in custom GST, it is around this year it is around 40. So like that, it gets decided. In railways, it is around 555. So like that. So what is your rank? What is your preference? Based on that, it gets allocated. Okay, sir, IPS ki powers kya hoti hai? Achha. Do I need to explain? I think everyone knows that it's not. See, I'll tell you one thing. It's not always about power. Don't think about power. Think about responsibility. Because power comes with responsibility. You see, I am in service. I can tell you one thing. We all have this thing. Okay, I'll get this much power, this much power. But ultimately, the satisfaction that you get is from responsibilities that you get to do. How much responsibilities you take over and you fulfill them honestly. Right? How much you fulfill them honestly. That only gives you kick. See, once you join a service, suppose you join around age of 24, you will work till age of 60, right? So you have 36 years of service. You cannot survive only on the satisfaction that you have power. No. What keeps you going is that you think that, yes, I can, now I'm doing so much responsibilities, I'm doing it like I'm giving my best. After promotion, I'll get to a higher level where I'll get higher responsibilities, I'll serve more number of people. Gradually, you keep improving, keep increasing, keep promoting, and you have higher responsibility. That will give you kick, that will give you satisfaction of job, not just how many guards are with you. Okay. Next question is, sir, for IPS, how much minimum rank should we get? Okay. So it depends upon which category you belong. For general category, I'll tell you. For general category, usually, for general category, the IAS, the first preference of everyone, gets finished around 95 or 100 rank, right?
Second preference depends on you. I have my batchmates who gave IRS above IPS. Like I have a ranker of 100, 110, all. So that's why both IRS and IPS gets ended at around a rank of 250 for general category. For 250, 260, it goes up to that, right? So it's because people from both services, people like at higher ranks keep giving preference after IAS to any of the services. IRS, for example, my second preference was IRS IT. I preferred income tax, income revenue services over IPS. So it's up to you. What do you prefer? Right? You have a passion for service, for police service, then please go for that. You can choose a second. So for category, general category, it ends around 250. Okay. Sir, I heard that if you want to get IAS position, rank should be in top 10. Yes, it's true. For general category, it should be around 95, 96 or 98, right? Because right now there are people who give preference to foreign service above IAS, right? For example, for general category, the seats for IAS is 90 only out of 180, but people give preference to foreign service. So in some years, people give more number of people give preference to foreign service. So it can go around 100, 105 maximum, but it doesn't go beyond that. ओके रैंक के हिसाब से होम टाउन मिलता है. देखिए एक फर्क होता है होम टाउन और होम कार्डर. ठीक है, कार्डर मतलब स्टेट जोन. सो डिपेंड करता है आपको कौन सी सर्विस मिली है. फॉर आईएएस आईपीएस आईएफ फॉरेस्ट सर्विस, दीज थ्री आर ऑल इंडिया सर्विसेज जिनमें आपको कार्डर मिलता है. आपको होम कार्डर मिल सकता है राइट, बट होम टाउन नहीं देते हैं यूजली. वो नेचुरल रीजन है कि वहां फिर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ सकता है राइट. अगर आप सेंट्रल सर्विस में आते हैं जैसे कि इंडियन रेवेन्यू सर्विस हो गई, कस्टम हो गए, रेलवे सर्विसेज हो गई, इन सब में आपको होम स्टेट मिलता है और कभी कभी आपको होम कार्डर भी, होम टाउन भी मिल जाता है. कारण यह है कि अगर आपकी फैमिली वहां है तो दे गिव अप, दे काइंड ऑफ एडजस्ट, यू मे गेट. ठीक है, हाँ. और सब कुछ रैंक के हिसाब से, रैंक के हिसाब से ही आपको कार्डर लोकेट होता है. और सेंट्रल सर्विस भी रैंक से ही आपकी सिविल लिस्ट बनती है जिसमें आपकी प्रेफरेंसेस को पहला मिलता है अगर आप रैंक में हायर है. ठीक है, ओके. सर आई हैड रिसेंटली कंप्लीटेड माय डिप्लोमा, योर थिंग व्हिच फ्लाइट बेटर फॉर डिग्री फॉर यूपीएससी. सी यू नीड अ ग्रेजुएशन डिग्री राइट टू राइट यूपीएससी एग्जाम. इट डजंट मैटर व्हिच स्ट्रीम यू डिड राइट. इफ यू वॉन्ट टू कीप दैट थिंग इन योर मेन्स एग्जाम ऑप्शनल ऑल्सो, अगर आपको चाहते हैं कि आप ऑप्शनल में भी वही रखना चाहते हैं इसलिए आप अभी डिसीजन ले रहे हैं, तो आप वो सोच के डिसीजन ले सकते हैं अभी से. इज एनी सब्जेक्ट इंक्रीज फॉर आई एफ एस ध्रुति, आर यू टॉकिंग अबाउट फॉरेस्ट सर्विस ध्रुति शाह? फॉर फॉरेस्ट सर्विस देर इज देर सिक्स इन मेन्स एग्जाम, प्रीलिम्स इज सेम. ओके, फॉरेन सर्विस, फॉरेन सर्विस देर इज नो अदर सब्जेक्ट. It's the same civil service examination. It depends upon your rank that you get foreign service allocated or not, if it's your first preference, right? Okay. How much time can you spend for standard books? Again, it's all about same thing, that you have to start reading. You will come to know based on your capabilities, your absorbing power. And no one has a limited absorbing power. It develops gradually. How faster you develop it, it depends upon you. So I cannot give a universal framework that all of you, if you study this for 5-6 hours, it depends. For that 5-6 hours, were you sincere? Were you focused? Were you not distracted? If that is, then 5-6 hours more than sufficient. Sir, if my rank is higher, then can I choose lower fields like... See, you are demeaning your own services when you say lower fields, right? So... every service has its own charm, every service has its own power that you call it, I would say it responsibilities. Every service has a kick, because whenever you work in that, see, whenever you work in revenue services, you collect taxes. Every service which you see in front, the backbone is revenue only. Have you heard Kautilya's Arthashastra? It says kosha mulo danda, revenue is the backbone of administration. If revenue officers stop collecting revenue, if they stop conducting raids, if they stop conducting tax collection, if there is no fear of income tax department, how would you get revenue and how would IAS, IPS would implement the
common service, how would they give services to people, from where the funding would come, right? So you also contribute. Railways has its own domain. Railways has a 17 lakh employee department, right? So they need people who can lead them. So you would be the one if you go to railway services. Have you ever seen how a railway officer, when he goes to office, what kind of staff he gets? You would come to know. So all services, you can give any preference. Usually people give IAS first preference. Even I gave IAS first preference. Second preference, you can choose based on your priorities, right? Okay. Sir, graduation complete होने के बाद अगर हमें UPSC की preparation करनी है, तो क्या साथ साथ other competition exam की preparation कहीं करनी चाहिए? हाँ, देखिए, it depends कि अगर मैं recommend नहीं करूँगा कि first attempt में आप other exams की preparation मत कीजिए, and it also depends कि आपका financial background कैसा है. अगर आपके घर वालों को ऐसा है कि they don't want, they are not dependent on you, they are not waiting for you to go to job, right? तो आप पहला अटेम्प्ट यूपीएससी के साथ दीजिए ऑनेस्टली. उसके बाद आपको एक आइडिया लग जाएगा कि मेरी प्रोबेबिलिटी कितनी है इस एग्जाम में. एक अंदर से जेन्युइन फीडबैक आता है, राइट? अगर आपको लगता है कि आपकी प्रोबेबिलिटी बहुत हाई है, तो डोंट वेस्ट योर टाइम, क्योंकि हर एग्जाम की अपनी अलग डिमांड होती है. भले सिलेबस सेम है, बट एक पैटर्न अलग होता है, तो आपको पढ़ना पड़ता है. तो इसीलिए आप थोड़ा पहला अटेम्प्ट दीजिए, एक ऑनेस्ट फीडबैक आएगा, उसके बेस पे आप फिर डिसाइड कीजिए. ओके, what is different between UPSC class 1 and class 2? Okay, I think you are asking about group A officer and group B officer. Hiran, did I get your doubt properly? I think she is asking, yes, okay. So group A and group B officer. See, group A officer, you might have heard gadgeted officers, right? So a group A officer is a gadgeted officer. He is recruited by President of India, right? And is the highest post in any government department. Group A officer is the highest post. People get selected through SSC also. They get selected through state exams also. But towards the end of their career, after 25 years, they enter into Group A services. After promotion, after getting promoted, UPSC gives you an opportunity in every domain that you directly come on them. You directly join as a head, right? So these all are Group A services. UPSC itself has few Group B services like Dainiks and Dainips, Dadar and Nagar Haveli, Police Services, Dadar and Nagar Haveli, Administrative Services. These are Group B services. These are at the 23rd, 24th position in these 24 services, right? So this UPSC exam also has few Group B services, 2-3 services out of 24. But mostly from other exams, Group B officers get recruited and they get promoted to this level gradually. Okay. Sir, rank pe tier 1 cities depends. Mil sakte hain. See, tier 1, aapko ek baat batau, job profile kya hai? IAS, IPS ki jo job profile hoti hai, forest service ki job profile hoti hai, aapko shuru mein choti jagah di jati hai. Hai na? Tehsil di jati hai, choti choti jagah di jati hai. Kyunki aapko logo ko jo handle karna hai, wo mostly वो होते हैं जिनको कम नॉलेज होता है एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में. आप छोटी जगह जाते हैं, उनको हैंडल करते हैं. जॉब प्रोफाइल जो सेंट्रल सर्विस की होती है, फॉर एग्जांपल इनकम टैक्स, आप छोटी जगह पे जाके क्या टैक्स कलेक्ट करेंगे? टैक्स कलेक्शन बड़ी जगहों पर मेट्रो सिटीज में होता है. दैट्स व्हाई. तो आपको अगर शहरी लाइफ जीनी है तो भी आप इस चीज पर डिसाइड कीजिए. वो आपको ग्रेजुअली समझ में आएगा. जैसे जॉब प्रोफाइल एक इनकम टैक्स ऑफिसर की, एक जीएसटी की, एक रेलवेज की, इन सब की प्रोफाइल होती है कि वो बड़े सिटीज में पोस्ट होते हैं शुरू से करियर के और एंड तक रहते, क्योंकि वही मोस्ट स्कोप है उनकी सर्विसेज का, राइट? तो अगर आपको गांव लाइफ पसंद है, आपको छोटे सिटीज की, कस्बों की लाइफ पसंद है, तो आईएस आईपीएस फॉरेस्ट सर्विस इज द बेस्ट सर्विस. अगर आपको सिटी लाइफ पसंद है तो वो आप चूज कर सकते हैं, राइट? और रैंक पे डिपेंड करता है. ऑब्वियसली कार्डर मिलना, स्टेट मिलना रैंक पे डिपेंड करता है. उसके बाद कौन सी सिटी मिलेगी ये रैंक पे डिपेंड नहीं करता, ठीक है? सर, इफ टू पर्सन स्कोर सेम रैंक, सो हाउ दे डिसाइड द पोस्ट? तो इसमें कुछ फैक्टर्स हैं यूपीएससी के. आप जाएंगे उनकी वेबसाइट पे, क्लियरली लिखा हुआ है कि ये देखते हैं कि आपकी एज क्या है. तो एज फैक्टर पिक्चर में आता है. यंगर वन गेट हायर सर्विस, राइट? इफ सेम स्कोर्स आर देयर. ओके, आई थिंक वी हैव एड्रेस्ड मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस. इफ एनीवन हैज एनी अदर क्वेश्चन व्हिच ही शी फील्स दैट शुड बी एड्रेस्ड, प्लीज पोस्ट इट हियर और वी विल कॉल इट अ डे. सर, रैंक पे टाइम सिटी मिल सकते हैं? केशव, आई थिंक आई एड्रेस दिस क्वेश्चन कि
टायर वन सिटीज, आप पहले, आपको हर एक सर्विस में पहले एक जोन अलोकेट होता है, एक कार्डर, एक स्टेट अलोकेट होता है, उसके अंदर क्या सिटी मिलेगी वो रैंक पे डिपेंड नहीं करता है। ओके हाँ, यूपीएससी ऑफ कोर्स ड्यूरेशन वर्ड्स, बट इफ देयर सी इफ देयर एज इज ऑल्सो सेम देन देयर आर क्राइटेरिया व्हाई आई डिड नॉट गो इन टू दीज थिंग्स व्हाइल प्रिपेयरिंग फॉर माई सेल्फ फॉर यूपीएससी इज बिकॉज दीज थिंग डोंट मैटर। आई एम टेलिंग यू दीज आर द रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस वेन टू पीपल आर हैविंग सेम मार्क्स एंड दे हैव सेम एज एंड देर देन यूपीएससी ऑल्सो हैज सम ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया। यू कैन गो टू यूपीएससी वेबसाइट, इजिली यू कैन फाइंड आउट, राइट? यू कैन इजिली फाइंड आउट कि क्या आपको क्राइटेरिया और क्या यूपीएससी क्राइटेरिया। सो डोंट वेस्ट योर टाइम ऑन दीज थिंग्स। सी, डू यू हैव एनी कंट्रोल ऑन दिस थिंग दैट इफ यू गेट सेम मार्क्स एंड योर एज इज सेम? लेट यूपीएससी डिसाइड ना, लेट देम डिसाइड, लेट देम गेट कंफ्यूज। योर वर्क इज टू फोकस ऑन योर स्टडीज एंड क्लियर दिस एग्जाम। ओके, इज इट हार्ड फॉर जनरल कैटेगरी टू क्लियर यूपीएससी एग्जाम? नो, इट्स नॉट हार्ड। व्हाई इट इज हार्ड? यू हैव योर सीट्स, यू हैव 500 सीट्स, एंड सी इफ यू थिंक यू कैनॉट गेट अ रैंक अप टू 500 एंड यू आर ड्रीमिंग टू बिकम एन आईएएस ऑफिसर हु गेट्स फिनिश्ड इन टॉप 100 ओनली, देन हाउ वुड यू गेट द कॉन्फिडेंस? सो डोंट थिंक अबाउट दर कि व्हाट सर्विस और व्हाट रैंक यू विल गेट। यू जस्ट फोकस ऑफ बीइंग द बेस्ट इन योर लॉट एंड रेस्ट थिंग्स फॉलो। सर, प्रीलिम्स मेंस में कितने महीने गैप रहता है? यूजुअली प्रीलिम्स और मेंस में 4 महीने का फर्क रहता है। इस बार बिकॉज ऑफ कोरोना प्रीलिम्स और मेंस आगे खिसके तो गैप कम हो गया, अदरवाइज 4 मंथ्स का गैप रहता है। सर, मुझे यूपीएससी एग्जाम देना है लेकिन जब सिलेबस देखता हूँ तो थोड़ा कॉन्फिडेंस लो हो जाता है क्योंकि मेरा मैथ्स अच्छा नहीं है और यूपीएससी एग्जाम में मैथ्स भी आता है। यूपीएससी एग्जाम के किसने कहा मैथ्स आता है? सीसेट एग्जाम होता है जिसमें 80 क्वेश्चन आते हैं, कुछ सिर्फ 27 सही करने हैं और उसमें कॉम्प्रिहेंशन भी होता है, लॉजिकल रीजनिंग भी होता है, डेटा इंटरप्रिटेशन भी होता है, और जो मैथ्स आती है उसमें वो बेसिक आती है। आप देखेंगे अगर पिछले साल के, आप अगर कोचिंग ज्वाइन करेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस अपने आप आ जाएगा, आप मॉक भी देंगे, यू कैन इजीली क्रैक दैट, डोंट वरी अबाउट दैट। सर अच्छा, ये क्या था, व्हाट इज लबासना? लबासना इज लाल बहादुर शास्त्री नेशनल एकेडमी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। वंस यू क्लियर दिस एग्जाम, यहाँ पे एक फाउंडेशन कोर्स होता है, ऑल सर्विसेज के पीपल, ऑल 24 सर्विसेज के पीपल दे गो टू लवासना। आई वेंट टू लवासना, वहां आपकी 4 मंथ्स की फाउंडेशन कोर्स होता है जहां पे आप बाकी सर्विसेज वाले से जेल करते हैं, आप समझते हैं बाकी सब सर्विसेज क्या है, आपको एक ट्रेनिंग दी जाती है कॉमन सबको, उसके बाद आप अपनी ट्रेनिंग में आप अपने अपने फील्ड में चले जाते हैं। तो ये लवासना पहली इंस्टीट्यूशन है जहां आप जाते हैं और वो आईएएस की खुद की अकेडमी है, तो बाकी सर्विसेज वाले निकल जाते हैं, फिर आईएएस वालों की अपनी वहां ट्रेनिंग होती है। ठीक है सर, एग्जाम नेगेटिव मार्किंग कितना होता है? ओके, प्रीलिम्स में नेगेटिव मार्किंग होता है 1/3 होता है, जैसे 2 मार्क्स का क्वेश्चन है तो 2/3 उसका नेगेटिव मार्किंग होता है, मेंस में नेगेटिव मार्किंग नहीं होता। हाउ टू क्रैक सर, शॉर्टली डिस्क्राइब दीपक। सी हाउ शॉर्टली डिस्क्राइब में ओनली थिंग इज योर ऑनेस्ट एफर्ट। यू शुड बी नोइंग व्हाट प्रॉब्लम्स यू आर फेसिंग एंड यू शुड हैव समवन टू डिस्कस विद and to get your doubts cleared. The earlier you get it cleared, the more honest you are with your preparation, the earlier you will clear it. Okay? और क्या है questions? Any other questions? Sir, interview local language में होते हैं कि specific language? Interview आपकी गुजराती language में होता है. See, there is an 8th schedule. If you just Google it, 8th schedule, there are languages listed there. Right? 22 languages are there. You will come to know. So if your language is there, you can give into that. मेंस एंड इंटरव्यू आप उसमें लिख सकते हैं। ओके, ड्यूरेशन ऑफ यूपीएससी, सी कोर्स फीस और के बारे में मैं कमेंट नहीं कर सकता, आप इनसे बात कर लीजिएगा चहल वालों से, ठीक है, वो आपको बता देंगे। ओके, एक न्यूज़पेपर डिस्क्रिप्शन, न्यूज़पेपर में आपको मैं बता चुका हूँ कैसे उसको अप्रोच करना है। आप न्यूज़पेपर एक बात ध्यान रखिएगा, आपको ईच एंड एवरी पेज पढ़ना है शुरू में, भले वो सिटी का पेज है, भले वो गांव का पेज है, भले वो इंटरनेशनल पेज है, भले वो नेशनल पेज है, भले वो स्पोर्ट्स पेज है, उससे क्या होता है कि आपका एक हर डोमेन का थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया लगता जाता है। क्योंकि देखिए, जब आप ऐसे लिखते हैं तो आप उसमें सब चीजें डालते हैं, आप दुनिया भर की जो आपको आइडिया है वो उसको रेलेवेंट बनाता है करंट अफेयर्स से। इसलिए मैं कहूंगा शुरू में पूरा अखबार पढ़िए, ठीक
ठीक है सर, लवासा में आपकी ट्रेनिंग कितने टाइम तक चली और उसमें क्या क्या हुआ? सी देखिए, वो यहाँ पे सबके लिए इरेलेवेंट हो जाएगा क्वेश्चन, बेसिक बताता हूँ। 4 मंथ्स की ट्रेनिंग होती है आपकी वहां पे, वहां आपको एडमिनिस्ट्रेशन सिखाया था बेसिकली कि कैसे ह्यूमंस को मैनेज किया था। ठीक है, इन फ्यूचर अगर ऑफिसर बन गए तो ट्रेनिंग पीरियड कितना होता है? अगेन 4 मंथ्स की आपकी बेसिक फाउंडेशन ट्रेनिंग होती है, उसके बाद डिपेंड करता है कौन सी सर्विस आपको मिली है, राइट। ISIPS की फेज में ट्रेनिंग होती है, वो पहले आते हैं 3 महीने के लिए, फिर डिस्ट्रिक्ट जाते हैं, फिर वो वापस आते हैं फेज 3 की ट्रेनिंग के लिए, इस तरह चलता है। इनकम टैक्स में आपकी 16 महीने की ट्रेनिंग होती है, वन शॉट में एक साथ होती है, ठीक है। इस तरह से IPS में आपकी ट्रेनिंग होती है, तो आप शुरू में आप ज्वाइन करते हैं, फिर आप वापस छोड़ देते हैं, फिर आप फील्ड में जाते हैं, फिर आप वापस आते हैं। वॉट इज द ओनली वन लेसन, विल एंड विद दिस क्वेश्चन, वॉट इज द ओनली वन लेसन यू लर्न फ्रॉम दिस यूपीएससी प्रिपरेशन? द लेसन दैट आई लर्न इज देर इज नो ऑल्टरनेटिव टू हार्ड वर्क फर्स्ट थिंग, एंड बी ऑनेस्ट विद योर सेल्फ, एड्रेस योर ओन प्रॉब्लम, डिस्कस विद समवन एंड गेट इट रिजॉल्व, यू विल क्लियर दिस एग्जाम। सर प्रेसिडेंट के साथ डिनर होता है ना? हाँ होता है। आप प्रेसिडेंट हाउस जाते हैं, आप दिल्ली में जाते हैं, आप प्रेसिडेंट के साथ बैठते हैं, आप एक पूरा राउंड टेबल, वो आपसे इंडिविजुअली मिलते हैं, आप सिर्फ प्रेसिडेंट से नहीं मिलते, आप वाइस प्रेसिडेंट से मिलते हैं, आप प्राइम मिनिस्टर से मिलते हैं, आप फाइनेंस मिनिस्टर से मिलते हैं, आप फॉरेन मिनिस्टर से मिलते हैं, ठीक है, आप अजीत डोवाल जो आपके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, हम उनसे मिले हैं, आप सबसे मिलते हैं। एक ओवरऑल डेवलपमेंट करवाने के लिए वो आपको सबसे मिलवाते हैं, ताकि आपको पता पड़े कि आप क्या, किस देश के लिए जब काम करें तो आपको किस लेवल का काम करना है, ठीक है। सो आई थिंक विल कॉल इट अ डे नाउ, आई थिंक आई होप आई वॉज हेल्पफुल फॉर यू, ठीक है, आई थिंक आई डिड जस्टिस, इफ नॉट देन प्लीज लेट मी नो इफ यू आर वेरी वेरी ओके सर। एंशियंट हिस्ट्री को कैसे डील करें? वो आपको बताएंगे जब आप किसी से गाइडेंस लेंगे या फिर आप जब सिलेबस में जाएंगे, एंशियंट हिस्ट्री आपको समझ में आएगा कि कैसे डील करते हैं। क्रोनोलॉजी होती है, ठीक है, उसके पार्ट्स होते हैं, तो आप उसको क्रोनोलॉजी में करेंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। सो आई थिंक वी शैल कॉल इट अ डे, ओके। तो अच्छा, विच अकेडमी इज बेस्ट फॉर यूपीएससी लर्निंग? सी ये क्वेश्चन हालांकि मुझे नहीं करना चाहिए, बट मैं आपको एक ही बात बोलूंगा, मैंने शुरू में भी बोला था, इसमें बेस्ट वर्स्ट कुछ नहीं होता। जो टीचर आपको पढ़ाता है वो ऑनेस्टली पढ़ता है, वो सब कुछ रिसर्च करके आता है, आपको उस पर ट्रस्ट करना पड़ेगा। अगर आप उस पर ट्रस्ट नहीं करेंगे तो आप 100 जगह से पढ़ लीजिएगा, कोई आपको सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा। आप ये देखिए ना, कंसेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए, हर चीज के पीछे एक ही कंसेप्ट है, वो कोई अलग से तो नहीं ले आएगा कोई टीचर, कोई आसमान से ताड़े तोड़ के तो नहीं लाएगा। तो आप बस उस पर ट्रस्ट कीजिए, और अपना थोड़ा सा आप एडिशनल आपको करना था गूगल कीजिए, तो किसी एक टीचर को पकड़िए, किसी कोचिंग को पकड़िए, उस पर ट्रस्ट कीजिए, और हर कोई आपको इजीली वही पढ़ाएगा, ठीक है। किसी का रिजल्ट अच्छा नहीं होता, हमेशा सिंसियर एस्पिरेंट्स रिजल्ट अच्छा बनाते हैं। जिस कोचिंग के पास सिंसियर एस्पिरेंट्स है उस कोचिंग का रिजल्ट अच्छा आएगा, पढ़ाते सब एक जैसा है, सब मेट, क्योंकि इवेंट सारे एक जैसे हैं, हर एक पे आपको सेम एनालिसिस मिलता है, ठीक है, ओके, ठीक है। सो वी शैल कॉल इट अ डे, महीने महीने में समझ पा ली, चल बाय, चलो लेट्स कॉल इट अ डे। थैंक यू एवरीवन फॉर अटेंडिंग पेशेंटली, ओके बाय।